Yes, thank you so much, sir. Thank you so much, sir. Assalamu alaikum. This is Priyanka Bhangeja from the graduate from Lamsham Shuru. Today we have two speakers. First one, Mohammed Rehan, Dr. Mohammed Rehan Khan. He's graduated from University of Punjab. He did MPhil in pharmacology from University of Lahore, also BCBS. Nowadays he's working in Shaukat Ghanem Memorial Hospital and Research Center. And he's working as assistant manager in clinical pharmacy. Thank you so much for joining us today, sir. And second speaker is Dr. Sidra Khan. She's currently a PhD scholar at University of Sheffield, UK. Did pharmacy from University of Karachi, then an MBA Health Management, MS Pharmacology, MSc Pharmacy Practice, UK. Worked in a hospital from 2005 to 2021. She's an expertise in infectious diseases, oncology, transplantation. Thank you so much, ma'am, for joining us today. I welcome you both in this. And over to you. Thank you, Priyanka. So let's start the session. Yes. Yeah, go ahead. Yes, sir. Okay. Thank you very much. My introduction. Thank you very much for your introduction and... once again, I'm thankful to all of you for providing the opportunity to have this ID session with our fellow colleagues who are aspirations for BCPS. One thing, the time is short. We have got a limited time, around 1 hour. During 1 hour, I will try to sprint through the presentation and touch the basic points and let you how to prepare for the ID chapter, especially the ID 1 chapter. And all things related to the infectious diseases, especially when it comes to the basic foundations, how you can prepare the ID chapter, especially ID 1 chapter. After that, we will go for the ID 2. Currently, I will touch the ID 1 chapter. No such interest. The purpose of this presentation is to have you some, you can't say the depth, but at least the basics of some of the common infections that include the respiratory tract infections, urinary tract infections, skin soft tissue infection, diabetic foot, osteomyelitis, central nervous system infections, including meningitis and CNS abscess, endocarditis, peritonitis, intra-abdominal infections, Clostridium difficile infection, and surgical prophylaxis. So it provides you a detailed cover of all common infections that we face. Dr. Rehan, sorry to interrupt. Can you please share the full screen? Okay. Thank you. Is it clear now? Perfect, sir. Yeah. Well, infection. Infection, basic source infection ka kya hai? Infection actually. बेसिकली जब पैरासाइट्स हमारे बॉडी को इन्फेक्ट करते हैं जिसमें पैरासाइट्स में मोस्ट कॉमन क्या है फंगल है मोस्ट कॉमन बैक्टीरिया है फिर वायरस है फिर फंगल इन्फेक्शन है वैसे सबसे ज्यादा तो हम जो एक्सपोजर होता है वो वायरल इन्फेक्शन का होता है करंटली भी अब दुनिया पैंडेमिक गुजर रही है जिसके अंदर एक वायरल इन्फेक्शन है जिसको COVID-19 हम कह रहे हैं उससे हम डील कर रहे हैं और इसको फेस कर रहे हैं दोबारा जितनी भी इन्फेक्शन हैं इसमें कहीं ना कहीं कोई बैक्टीरिया या वायरल इन्वॉल्व होते हैं जो कि डिफरेंट उस पर हमारे बॉडी के डिफरेंट बॉडी सिस्टम्स को इन्वॉल्व करते हैं वहां पे आके बेसिकली जो जिस तरह कहते हैं कि नॉर्मल फार्माकोलॉजिकल सिस्टम हमारा बॉडी को इंटरप्ट करते हैं जिसकी वजह से हमारी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेटरी चेंजेस होती है और इन्फ्लेमेटरी चेंजेस की वजह से सर्टन सिम्टम्स और ल्यूकोसाइटोसिस होती है सी रिएक्टिव प्रोटीन रेज होते हैं और डिफरेंट अदर मार्कर्स हम जिस तरह कह सकते हैं जिस तरह फॉर एग्जांपल बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अंदर प्रोकैल्साइटोनिन सी रिएक्टिव प्रोटीन एक जिस तरह कह सकते हैं कि अनडिटरमिनेड होता है इवन पोस्ट ऑपरेटिव या डिफरेंट अदर इन्फ्लेमेटरी स्ट्रेस के अंदर सी रिएक्टिव प्रोटीन इंक्रीज होती है आपके नॉलेज में होगा कि जब भी हम करंटली अब जब COVID-19 इन्फेक्शन में देखते हैं तो कुछ चीजें जो हम देख रहे होते हैं उसमें तो सी रिएक्टिव प्रोटीन को देख रहे होते हैं डी डायमर्स को देख रहे होते हैं और फेरेटिन को देख रहे होते हैं ये तीन मार्कर हैं जो कि हम देख रहे होते हैं कोविड के अंदर के सी रिएक्टिव प्रोटीन कितना हाई है डी डायमर्स कितने रेज्ड और फेरेटिन कितने रेज्ड और इसी के इन्हीं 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 मार्कर्स को फॉलो करते
करते हुए देखते हैं कि डिजीज पैटर्न किस तरफ जा रहा है। प्रोकैल्सिटोनिन जनरली होता है कि जब आपको होता है कि ये डिफ्रेंशिएट करना हो कि वेदर इट्स बैक्टीरियल इन्फेक्शन और नॉन बैक्टीरियल इन्फेक्शन। अगले दो जो ग्लेक्टोमेनॉन है और बीटा डिग्लुकैन फंगल्स के लिए होते हैं, जिसमें ग्लेक्टोमेनॉन जो होते हैं वो मोल्ड्स के लिए जनरली होता है और बीटा डिग्लुकैन जो होता है वो कैंडिडा या पीसीपी निमोसिस्टिक जेरोए की नमूनिया, इसमें भी ये बल्क रेज्ड होता है। बीटा डिग्लुकैन का आपको पता है कि बेसिकली ये जो फंगल सेल मेम्ब्रेन होती है उसका पार्ट, सेल वॉल बेसिकली फंगल सेल वॉल का पार्ट होता है, तो उसमें बेसिकली स्कैमनेट्स होते हैं, उसको हम डिटेक्ट नमूनिया। सबसे जो पहला हमारा उसपे है कि नमूनिया, नमूनिया सबसे कॉमन इन्फेक्शन के अंदर होता है, हम जिस तरह कह सकते हैं कि ज्यादातर हमारी पॉपुलेशन हॉस्पिटल्स में प्रेजेंट करती है। अगर सिंपल वे में नमूनिया क्या है, तो नमूनिया क्या, इन्फ्लेमेशन इन द लंग, लंग के अंदर इन्फ्लेमेटरी चेंजेस, जिसमें बेसिकली डिफरेंट बैक्टीरिया है, जिसमें एटिपिकल बैक्टीरिया भी है, एटिपिकल बैक्टीरिया भी है, कुछ हॉस्पिटल रिक्वायर्ड बैक्टीरिया जो आगे मैं जाकर टच करूंगा, जो कि क्या होता है कि डिफरेंट वो से हमारे लंग्स में पहुंचते हैं, जिसको लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक भी कहते हैं। एक अपर होता है जिसमें हमारा ये आपका साइनस रीजन हो गया, फेरिंग्स हो गया, फ्रेंजाइटिस जिसको हम कहते हैं, साइनोसाइटिस हो गया, या इस किस्म यहाँ से होता हुआ बेसिकली क्या कहते हैं ट्रैकिया और आगे फिर लंग्स आ जाते हैं, जिस लंग्स और ये जो रीजन है इसको हम लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक कहते हैं, इसकी इन्फेक्शन को हम कहते हैं बेसिकली, इसमें होता है कि नमूनिया होता है। अब कुछ चीजें होती हैं कि क्या होता है कि कम्युनिटी क्वाइड है, कम्युनिटी क्वाइड से मुराद ये है कि जो कम्युनिटी से आ रहा है उसमें कहीं हॉस्पिटल क्वाइड्स का टच नहीं है, कि उसमें यानी कि पेशेंट की कोई हॉस्पिटलाइजेशन की हिस्ट्री ना हो पिछले 3 मंथ्स में, यानी कि जब 2 या 3 दिन कोई एडमिशन ना हुआ हो लास्ट 3 मंथ की हिस्ट्री में। जब भी पेशेंट हमें निमोनिया के साथ प्रेजेंट करेगा तो हम उससे जब हिस्ट्री फिजिशियन लेते हैं तो उसमें ये देखते हैं। दूसरा ये कि उसके रेगुलर एक्सपोजर तो नहीं है, क्या वो एंटीबायोटिक तो उसने कोई पिछले 90 डेज में यूज नहीं की, क्या पेशेंट कीमोथेरेपी तो नहीं कर रहा या कोई और ऐसे एंटी आईवी उस पर यूज नहीं कर रहा, क्या वो अटेंडेड हॉस्पिटल तो नहीं है, यानी फॉर किसी पेशेंट के साथ तो नहीं है, या क्या इसी क्लिनिक में या इस किस्म की कोई इसका एक्सपोजर तो नहीं है, किसी लॉन्ग टर्म केयर फैसिलिटी के अंदर तो नहीं है, रेजिडेंस यानी कि केयर फैसिलिटी के अंदर नहीं है, या कोई वूंड केयर, इसके बेसिकली डिफरेंट यानी कि एक्सपोजर है कहीं ना कहीं इसका, क्या किसी हेल्थ केयर प्रोफेशनल या हेल्थ केयर सिस्टम के साथ एक्सपोजर तो नहीं रहा। तो ये एक्चुअली रिस्क फैक्टर्स हैं जो आप रूल आउट करते हैं कि कहीं इसको कोई हॉस्पिटल रिक्वायर्ड बग तो नहीं हो सकता, क्योंकि निमोनिया जब भी स्पेशली आप इसको ट्रीट करने लगे हैं, स्पेशली जब पेशेंट को एज ओपीडी पेशेंट ट्रीट करने लगे हैं, तो यू हैव टू बी केयरफुल, आपने ये चीजें रूल आउट करनी होती है, क्योंकि इससे आपका जो डिसाइडिंग फैक्टर होता है चॉइस ऑफ एंटीबायोटिक होता है, और अगर आपने राइट एंटीबायोटिक नहीं दिया है और निमोनिया वर्स हुआ है इट मे लीड टू डेथ। बेसिकली वही टिपिकल कम्युनिटी क्वायर्ड नमूनिया, टिपिकल बग अगर जब भी आता तो उसमें सबसे जो कॉमन बग आपके जहन में आता है वो होता है नीमो बेसिकली स्ट्रेप्टोकोकस नमूनिया आता है। स्ट्रेप्टोकोकस नमूनिया क्या है, ग्राम पॉजिटिव कोकाय है जो कि चेंज होते हैं, ये जनरली हमारे जो वैक्सीन भी होती है जिसमें जिससे प्रेवनार होती है, PCV13 होती है और PPSV23, 2 वैक्सीन भी ये बेसिकली नमूनिया के लिए स्ट्रेप्टोकोकल नमूनिया के लिए हम यूज कर रहे होते हैं। तो इसमें बेसिकली होता है कि एक्यूट लंग इन्फेक्शन होती है, और जिस तरह कह सकते हैं कि इसमें क्या होता है कि कंसोलिडेटरी होता है कि किस लंग की आपको लेफ्ट या राइट यूनिलैटरल, जनरली यूनिलैटरल होता है, और आपको एक पैच नजर आएगा, प्रॉपर कंसोलिडेटरी पैच नजर आएगा जो पूरे एक एरिया को इन्वॉल्व कर होगा जब एक्सरे पे आप देखेंगे, और पेशेंट की सिम्टम्स क्लियर होती हैं, उसमें ल्यूकोसाइटोसिस भी होता है, पेशेंट स्प्यूटम और इस किस्म की सारी कंडीशन होती हैं, स्पेशली जनरली होता है कि जब भी आप चेस्ट उसकी सुनेंगे तो उसके अंदर आपको वीजिंग ये सारी चीजें आ रही होती हैं। तो जनरली जब वो एक्सरे मेन, तो जब जिस डिसाइडिंग फैक्टर होता है कि ये उस पर नमूनिया है तो वो एक्सरे होता है, एक्सरे पे और बेसिकली स्टेप्स जो डॉक्टर अपना उसमें जज करता है, तो उसमें ये होता है कि दूसरी चीज ये होता है कि जब भी पेशेंट दूसरे होते हैं एटिपिकल, यहाँ पे टच नहीं किया कि मैं यहाँ पे बताता हूँ कि टिपिकल नमूनिया में तो मैं जिस समय एटिपिकल नमूनिया में बग्स कौन से होते हैं, फॉर एग्जांपल माइकोप्लाज्मा हो गया, लिजियोनेला हो गया, इस किस्म के जो बग्स होते हैं एटिपिकल नमूनिया कॉज करते हैं। लिजियोनेला फॉर एग्जांपल जो सीलिंग्स वगैरह उसके थ्रू बेसिकली एक्सपोजर लेता है, जहाँ पे वाटर जिसके साथ फ्रेश वाटर उस पर हो और उसके थ्रू आ रहा हो तो वहां से लेता है। और एटिपिकल जब भी इन्फेक्शन होती है, चाहे वो बैक्टीरियल है, चाहे वो वायरल है, चाहे वो फंगल है, आपको मैं ये भी बता दूं कि जब भी कोविड इन्फेक्शन होगी तो ये क्या होगी, एटिपिकल इन्फेक्शन होगी, ठीक है। एटिपिकल में क्या होता है, स्कैटर्ड होता है, जनरली बायलेटरल होता है और पैची होता है, पूरे लंग्स में आपको छोटे छोटे पैच इस तरह हेजी पैच नजर आएंगे लंग्स के अंदर, तो या फिर ट्री इन बर्ड फॉर्मेशन हो रही होगी जिस तरह वो उसमें होती है माइकोबैक्टीरियम में होती है, और इस किस्म की आपको डिफरेंट या नोडुलैरिटी आपको नजर आ रही होती है जो फंगल ज्यादातर उसमें कर रहे होते हैं, तो डिफरेंट बेसिकली पैटर्न होते हैं लेकिन वो स्कैटर्ड जनरली होता है, और आपको इस किस्म की कंसोलिडेशन यूनिलैटरल ये चीज नहीं होती बल्कि डिफरेंट उस पर प्रेजेंट कर होता है। जनरली हम जब भी कोविड का आप एक्सरे देखेंगे तो पूरे लंग्स को स्कैटर्ड पैचेस आपको नजर आएंगे, किसी एक उसमें यूनिलैटरल ऐसा सच नहीं होता। तो बहरहाल जब भी
पेशेंट आता है हमारे पास ओपीडी के अंदर, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कर्ब स्कोर, CURB 65. तो 65 से मुराद यह है कि पेशेंट की एज जो है 65 ओल्डर, क्योंकि ओल्डर पॉपुलेशन के अंदर रिस्क ज्यादा है। बेसिकली सीवियरिटी को शो करता है कि जो के क्या क्या रिस्क फैक्टर जब ऐड होते जाएंगे तो उसकी सीवियरिटी होती है, जिसमें कंफ्यूजन है, मेंटल स्टेटस चेंज हुआ है, पेशेंट कंफ्यूज या मेंटल स्टेटस तभी चेंज होगा जब उसकी डिजीज सीवियर होगी, उसको रेस्पिरेटरी फॉर एग्जाम्पल सीवियर रेस्पिरेटरी है, हाइपॉक्सिक है पेशेंट, जब भी पेशेंट हाइपॉक्सिक होगा तो वो ड्राउजी होगा या फेंट होगा या आपके साथ स्क्रीनेशन में आएगा। जब ये सारी चीजें होंगी तो उसमें बर्न भी रेज होगा, इन्फेक्शन तो बर्न रेज होगा 19 से ऊपर होगा, रेस्पिरेटरी रेट 30 से ऊपर होगा, क्योंकि जब आपके लंग्स इन्फेक्टेड हैं, स्पेस कम है तो लंग्स ज्यादा ब्रीथ करते हैं, सो दैट टू जिस तरह कह सकते हैं कि एक तो जो है कि एक्सपायरेट करता है कार्बन डाइऑक्साइड को करना होता है, दूसरा बॉडी की ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए। दूसरा होता है कि पेशेंट का ब्लड प्रेशर ड्रॉप करता है, सिस्टोलिक 90 और डायस्टोलिक 60 से नीचे ड्रॉप करता है, या आप जिस तरह कह सकते हैं कि मीन जो है जो बेस लाइन से 30 नीचे ड्रॉप कर जाए, तो इसको हम कहते हैं कि ब्लड प्रेशर इस चीजें ड्रॉप करें, और हर एक का स्कोर ऐड होता जाता है, और जितना स्कोर ज्यादा होगा उतना हम डिजीज कहेंगे सीवियर है। साथ ही इसको अब ये बताया गया कि सीवियरिटी के साथ इसमें क्या होता है कि डेथ की प्रोबेबिलिटी क्या है, क्या कितना रिस्क है, दूसरा पेशेंट को किस तरह ट्रीट करना है। 0-1 स्कोर है तो हम ओल्ड पेशेंट ट्रीट करते हैं, स्कोर जो इंक्रीज होता जाएगा उसका इन पेशेंट या फिर आईसीयू सेटिंग के अंदर ट्रीटमेंट, ये सारी चीजें आपकी उसमें आ जाएंगी। ठीक है, ये आपको थोड़ा सा चीज का आइडिया होना चाहिए। बाकी चीजें कि जब भी पेशेंट आपके पास आता है कम्युनिटी क्वायर नमूनिया के अंदर, तो उसके कुछ चीजें होती हैं कि आपने रूल आउट करनी है, कोई कोमोबिलिटीज तो नहीं है, क्या कोमोबिलिटीज के अंदर क्या होता है कि पेशेंट को कोई कार्डियक इशू तो नहीं है, पेशेंट डायबिटिक तो नहीं है, पेशेंट को क्या सीओपीडी इस किस्म की कोई कंडीशन तो नहीं है, कोई इम्यूनो कम्प्रोमाइज स्टेट तो नहीं है, ये सारी चीजें पेशेंट की वही फिर दूसरी चीजों की तरफ चले जाते हैं कि यार क्या उसको कोई हॉस्पिटलाइजेशन तो नहीं रही है, कोई इस किस्म की कोई मरसा का या सूडोमोनास जो हॉस्पिटल बग जिनको कहते हैं इसका कोई एक्सपोजर तो नहीं है, ये सारी चीजें आपको रूल आउट करनी होती है। ठीक है, वंस यू रूल आउट दिस थिंग उसके बाद आता है कि ठीक है ये चीजें ऐसी नहीं है, नो कोमोबिलिटीज, तो आपको फर्स्ट लाइन के अंदर आ जाती है आपकी एमोक्सिसिलिन, जनरली एमोक्सिसिलिन या एमोक्सिसिलिन कैरलोनिक एसिड, डॉक्सीसाइक्लिन, मैक्रोलाइड्स। अब मैक्रोलाइड्स के अंदर वो कहता है कि जब 25% से ज्यादा रेजिस्टेंस हो तो इनको अवॉइड करना चाहिए, अगर देने हैं तो फिर कॉम्बिनेशन के अंदर दें। और मैं आपसे यहाँ भी ये भी शेयर करता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो है जो ये बेसिकली आप कौन सा बग देख रहे होते हैं, हमेशा नीमोकोकाय को देख रहे होते हैं पाकिस्तान के अंदर। अगर आप रिसर्च स्टडीज में जाएं तो 2017 के 2013 का डाटा मौजूद है, जिसके अंदर हमारे पास मेकुलर रेजिस्टेंस कोई इट्स अराउंड 60-70% रेजिस्टेंस है। तो एजिथ्रोमाइसिन अलोन इज नेवर एन ऑप्शन फॉर कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया। आप अगर एजिथ्रो दे भी रहे, एटीपिकल कवर करना भी चाह रहे हैं, तो साथ में आपको दूसरी इसमें देने पड़ेंगे, मतलब एमोक्सिसिलिन क्लैवलोनिक एसिड ऐड करना पड़ेगा। ठीक है, एटीपिकल अगर आपको है कि एटीपिकल ये दोनों को कवर करना है तो आप इस अकेले नहीं दे सकते, जिसमें नीचे बताया गया, या फिर सेफोडॉक्साइन, सेफ्यूरॉक्साइन ये आप करेंगे, बट अलॉन्ग विद मैक्रोलाइट्स, क्योंकि मैक्रोलाइट्स क्या करते हैं, एटीपिकल को कवर करते हैं, आपकी ऑगमेंटेन या थर्ड जनरेशन सेफोस्पोरिन दे डजंट कवर द एटीपिकल निमोनिया। अब कौन सी एंटीबायोटिक हो सकती है कि जो दोनों कवर कर लेती है, तो इसमें आपके पास ऑप्शन आ जाती है क्विनोलोन्स। क्विनोलोन्स के अंदर भी रेस्पिरेटरी क्विनोलोन्स, तो व्हाट आर रेस्पिरेटरी क्विनोलोन, थर्ड जनरेशन क्विनोलोन दे आर नोन एज। बाजू का हम स्टूडेंट्स आते हैं तो उनसे पूछते हैं कि हाँ भाई रेस्पिरेटरी क्विनोलोन्स कौन से है, तो वो सिंपल जवाब देते हैं जी सिप्रोफ्लॉक्सासिन, सिप्रोफ्लॉक्सासिन इज नॉट रेस्पिरेटरी क्विनोलोन, वो सेकंड जनरेशन, थर्ड जनरेशन को जनरली हम रेस्पिरेटरी क्विनोलोन, जिसमें मॉक्सी है, लीवोफ्लॉक्सासिन है, गैमी है, ये सारे हम यूज करते हैं। स्पेशली फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास आता है सीओपीडी की वर्सनिंग एक्सेसर्बेशन ऑफ सीओपीडी है, तो आपके पास ड्रग ऑफ चॉइस जनरली मॉक्सीफ्लॉक्सासिन या लीवोफ्लॉक्सासिन यही होती है। ठीक है, उसके बाद कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया के अंदर अगर तो पेशेंट का अब इनिशियल था कि पेशेंट का वो उतना नहीं था, 0-1 है स्कोर, ऐसे जितना सीवियर नहीं है, लेकिन अब थोड़ी सी इन्फेक्शन ज्यादा है, तो फिर आप क्या करेंगे, लेकिन अपने उसको ओरल के साथ ट्रीट करना है, इतना सीवियर नहीं है, तो ओरल के अंदर आपके पास चॉइस हो सकती है वो अगेन रेस्पिरेटरी क्विनोलोन की हो सकती है, या फिर आप कह सकते हैं कि एमोक्सिस एम्पिसिलिन सल्बेक्टम आईवी के अंदर अगर आप देखना चाहें जो सेफ्ट्रैक्सोन, लेकिन इसके अगेन साथ में मैक्रोलाइड देना होगा। ठीक है, क्यों देना होगा इनके साथ, कि मैंने ऊपर आपको पहले बता दिया कि ये जो जितने भी आपके थर्ड जनरेशन सेफलोस्पोरिन्स हैं या ये पेंसिलिन्स हैं, जनरली ये एटिपिकल बैक्टीरिया को कवर नहीं करते, यू नीड एटिपिकल कवर इन सच आरएस पेशेंट्स। ठीक है, उसमें बात सकता ये नहीं कि आप उसमें वो करते हैं। ठीक है, दूसरा वही अगर इन पेशेंट सेटिंग है स्वीयर है, तो आपको फिर कॉम्बो की तरफ जाना पड़ता है, जिसमें या तो फिर फ्लोरोक्विनोलोन और मैक्रोलाइड में से कोई एक पिक करेंगे, और उसके साथ फिर आप एम्पिसिलिन सल्बेक्टम या सेफ्ट्रैक्सोन या सेफ्टारोलिन आईवी एंटीबायोटिक्स पेशेंट को देंगे। ठीक है, इसमें जनरली पाकिस्तान में जो प्रैक्टिस आप देखते हैं कि एजिथ्रोमाइसिन या लीवोफ्लॉक्सासिन में से एक लेते हैं और साथ में दूसरी में सेफ्ट्रैक्सोन या सेफ्टारोलिन या सेफोक्सिटिन भी लेते हैं, स्पेशली जब बच्चों में होता है, तो बच्चों में अगर नियोनेट्स में सेफ्ट्रैक्सोन
उनको प्रेफर नहीं किया जाता, सिर्फ ऑक्सीटिन को प्रेफर किया जाता है। थर्ड टर्म पे अगर फीमेल है तो उसमें भी सिर्फ ऑक्सीटिन को प्रेफर किया जाता है, कंसीडरिंग कि सेफ्ट्राक्सोन जो है बिलरी रूट को फॉलो करता है और बाइल रीस्लजिंग का रिस्क होता है। वहीं पे आपको बताता चलूं कि सेफ्ट्राक्सोन अगर पेशेंट रीनल कंप्रोमाइज्ड है और LFTs ठीक है तो सेफ्ट्राक्सोन की रीनल डोज एडजस्टमेंट नहीं होती है, ये प्रैक्टिस पर्ल्स है क्योंकि ये बिलरी रूट को भी फॉलो कर रहा होता है। अगेन अब सिचुएशन दूसरी हो गई है कि आपको रिस्क है कि नहीं, कहीं ना कहीं एक्सपोजर है, ये चीजें हैं कि ठीक है जी MRSA का एक्सपोजर है। MRSA से क्या बनवाता है? मीथिसिन रेजिस्टेंट स्टैफिलोकोकस ओरियस। अब स्टैफिलोकोकस ओरियस क्या चीज है? ये है स्टैफिलोकोका है, ठीक है, क्लस्टर स्टैफ क्लस्टर्स होते हैं, ठीक है। तो जनरली जब भी आप मरसा क्या स्किन से आता है, जनरली वूंड वगैरह हो गया, इस किस्म की चीजों से कॉन्टैक्ट बेसिकली जनरली एक्सपोजर होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे थोड़ा सा जल्दी से ऐड करता चलूँ कि हमारे पास जितने भी हम इनिशियल स्क्रीनिंग करते हैं अपने पेशेंट्स की, नेजल स्वैब लेते हैं या बॉडी उसमें लेते हैं, स्पेशली नेजल स्वैब, कहीं इसमें स्टैफ तो नहीं है, स्टैफ और मरसा तो नहीं है, अगर है तो डीकोलोनाइजेशन प्रोटोकॉल फॉलो कराते हैं सो दैट की ड्यूरिंग एडमिशन उसको इस किस्म की इन्फेक्शन मरसा की ना हो या उससे दूसरों को ना हो, ठीक। इवन हमारे फिजिशियंस की भी हम कराना शुरू हो गए सो दैट कि वो जिनका अम्यूनो कम्प्रोमाइज पेशेंट के साथ एक्सपोजर है वो उन तक वो स्प्रेड ना कर सके, कंटामिनेट ना कर सके, ठीक है। उसमें फिर दूसरा होता है सुडोमोनास एरिजिनोसा। सुडोमोनास एरिजिनोसा एक ग्राम नेगेटिव रॉड है, जब भी हॉस्पिटल एक्वायर्ड का नाम लेंगे तो उसमें बार पहले मैं बता दूं कि MRSA के अगेंस्ट जब भी होगा तो आपके पास ऑप्शंस IV में जनरली वैंकोमाइसिन को ही प्रेफर किया जाता है। लाइनेजोलेट इट्स एन ऑप्शन, लेकिन अगर पेशेंट अम्यूनो कम्प्रोमाइज्ड है और बहुत सारी चीजें हैं तो लाइनेजोलेट को जनरली हम थोड़ा सा वैंकोमाइसिन और टाइकोप्लानिन को प्रेफर करते हैं। लाइनेजोलेट की इंट्रेक्शन ज्यादा है और थोड़ा सा ये स्टैटिक टाइप है, साइडल नहीं है, लेकिन ठीक है लाइन में मौजूद है, इसको हम यूज करते हैं। जब बात आ जाती है सुडोमोनास एरिजिनोसा की तो आपके पास एंटी सुडोमोनल पेनिसिलिन है जिसमें पिपरासिन टैज़ोबैक्टम है, सेफीपाइम है, सेफ्टाज़िडीम है, पाकिस्तान में इतना काम नहीं करती, स्टिल इन लाइन है। कार्बापेनम है जिसमें इमीपेनम है, मेरोपेनम है, एस्ट्रियोनाम है, डोरीपेनम है, ये सारे इसके अगेंस्ट काम करते हैं और हम यूज करते हैं। ये आप हर हॉस्पिटल की अपनी गाइडलाइन है जिनको फॉलो करें, जिसमें हम फर्स्ट लाइन में पहले पिपरासिन टैज़ोबैक्टम लेते हैं, साथ में एटिपिकल कवर देते हैं, और अगर तो ज्यादा पेशेंट की सेंट्रल लाइन है, कोई वूंड है या कोई इस किस्म की चीज है जिसमें हमें लग रहा है कि कोई ऐसी इन्फेक्शन है कि जहाँ पे एक्सपोजर है तो वहां पे फिर बैंक वगैरह भी ऐड करते हैं। फिर दूसरी चीज होता है कि हॉस्पिटल रिक्वायर्ड इन्फेक्शन कब होगी। एक पेशेंट आया है, उसको नमोनिया नहीं था, वो बिल्कुल ठीक था, उसको कोई इश्यू नहीं था, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पहला एक्सरे हुआ था, क्लियर था, चेस्ट क्लियर थी, चाहे सुनी गई है चाहे एक्सरे पे, व्हाटएवर फाइंडिंग रेडियोलॉजिकल है या जो फिजिशियन अपने उसमें देखा है, तो अगर तो ऐसी कोई चीज नहीं है और एडमिशन टाइम पे और उसके एडमिशन के 48-72 आवर्स बाद वो जाके नमोनिया डेवलप कर लेता है तो उसको हम कहेंगे हॉस्पिटल एक्वायर्ड नमोनिया। वहीं पे सेम इसी तरह ही अप्लाई कर दें वेंटिलेटर पे कि पेशेंट वेंटिलेटर पे जब स्विच किया गया तो उस वक्त ऐसी कोई चीज नहीं थी, उसके लंग्स क्लियर थे, लेकिन उसके बाद लंग में कंसोलिडेशन आ गई, ऐसी चीज होगी तो उसको हम कहेंगे वेंटिलेटर एसोसिएटेड नमोनिया। इनको मिला के हम नोसोकोमियल नमोनिया भी कहते हैं जिसमें हॉस्पिटल रिक्वायर्ड उसमें होता है, ठीक है। अब जब भी हॉस्पिटल रिक्वायर्ड नमोनिया है तो आपके जहन में हमेशा दो बग होने चाहिए, एक सुडोमोनास एरिजिनोसा, दूसरा MRSA, मीथिसिन रेजिस्टेंट स्टैफिलोकोकस ओरियस, ठीक है। ये आपके माइंड में होना चाहिए, तो इसलिए जब भी आप देंगे तो उसमें ऐड इसका कवर ऐड करेंगे, इन दोनों को कवर करना है। वहीं पे सुडोमोनास का कवर क्या होता है कि सुडो अगर तो आपके पास सुडोमोनास की रेजिस्टेंस ज्यादा है तो आपको डुअल एंटी सुडोमोनल कवर ऐड करना होगा, एक बीटा लैक्टम चूज करते हैं और एक या तो फ्लोरोक्विनोलोन में से या माइनोग्लाइकोसाइड में से या क्लिस्टिन से। आप अपने अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर ऐसा एंटीबायोग्राम का टर्म नहीं है तो जनरली आइडियली होना चाहिए कि हॉस्पिटल एंटीबायोग्राम्स होने चाहिए ताकि आपको आइडिया होता रहे कि आपके ये जो बग्स हैं की सेंसिटिविटीज कैसी हैं, सो दैट यू रैशनलाइज द चॉइस ऑफ योर एम्पिरिक एंटीबॉडीज, क्योंकि कल्चर आने में टाइम लग सकता है, इट मे टेक 2-5 days समटाइम्स, यानी कि मैक्सिमम 5 days लग सकते हैं, तो आप उतने तक तो बेसिकली नहीं उस पर रह सकते, तो आपकी एम्पिरिक एंटीबॉडीज उसको टारगेट करनी चाहिए, आपकी जिस तरह कह सकते हैं कि वो राइट ऑन टारगेट होनी चाहिए, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो, ज्यादा नहीं आप मिस करें, क्योंकि अगर आपने वहां पर मिस किया तो पेशेंट के लिए लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है। वैंकोमाइसिन और लाइनेजोलेट जिसे मैंने बता दिया है, MRSA के लिए वेंटिलेटर एसोसिएटेड भी तकरीबन सेम होता है साथ में प्रेडनिसोलोन, इसका ऐसा मोर्टिलिटी बेनिफिट तो नहीं है लेकिन ये देखा गया कि मॉर्बिलिटी बेनिफिट है, पेशेंट की थोड़ा इंप्रूवमेंट जल्दी हो जाती है क्योंकि इन्फ्लेमेशन को कम कर देता है, ठीक है।
उसके बाद वो दूसरी चीज फिर आ जाती है कि एमडीआर का रिस्क। एमडीआर का रिस्क सिंपल इसमें बताया था, जितना उसका देर बाद आएगा, जितना उसका लंबे स्टे के बाद आएगा, उतना एमडीआर का रिस्क ज्यादा है। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली एमडीआर थोड़े ज्यादा है, ठीक है। तो उसमें भी आपको अगेन अपने एंटीबायोग्राम को हमेशा फॉलो करना पड़ता है। एंटीबायोग्राम को फॉलो करते हुए आपने देखना है कि इनिशियल दो घंटे उसमें था कि आपके एमडीआर फॉर एग्जांपल कहीं फ्लोर से लेके आयोग तो नहीं है, लेकिन आईसीयू सेटिंग के अंदर और डिलेड उसके बाद हुआ, तो जूं जूं जितना लेट होता जाएगा उतना इसका एमडीआर का रिस्क ज्यादा होता जाएगा। उसमें भी डुअल एंटी सूडोमोनास जिसमें आप कोलिस्टिन या इस किस्म की सारी एंटीबायोटिक एड करेंगे, बिकॉज यू डोंट वॉन्ट टू रिस्क इट अगेन। निमोनिया अगर उसको प्रॉपरली मैनेज नहीं करते, स्पेशली सिक पेशेंट, पेशेंट अगर वेंट पे है, पेशेंट अगर इस किस्म की और किसी क्रिटिकल कंडीशन के साथ है, निमोनिया हो गया और उसको आप अप्रोप्रिएटली और टाइमली मैनेज नहीं कर पाए, तो फिर वो काफी पेशेंट के लिए लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है, ठीक है। रिस्क ऑफ बेसिकली वही बात है कि एमडीआर का क्या है कि पेशेंट अगर आईवी एंटीबायोटिक्स पहले रिसीव करता रहा है, कोई इस किस्म की हिस्ट्री है, तो उसको एमडीआर का रिस्क भी ज्यादा है। वो दूसरी वही हॉस्पिटलाइजेशन जितनी प्रोलॉन्ग होगी, मैं ये कह रहा हूँ कि जितनी प्रोलॉन्ग हो रही होगी उतना रिस्क ज्यादा होगा। हाई रेजिस्टेंस इन कम्युनिटी एंड हॉस्पिटल यूनिट, अनफॉर्चुनेटली हमारे पास जिस तरह मैंने बताया कि निमोकोकल निमोनिया, निमोकोका जो है उसकी भी अच्छी खासी है, वो मैक्रोलाइट्स को टाटा बाय बाय कर चुका है ऑलमोस्ट, ठीक है। और बेसिकली वही हॉस्पिटल यूनिट के अंदर आपके एंटीबायोग्राम के अंदर ये चीजें हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे पास जो एकोलाई है या क्लैप्सेला है, ये अच्छा खासा रेजिस्टेंट है। ग्राम नेगेटिव जो क्लैप्सेला नमूनी भी अच्छा खासा हमारे पास रेजिस्टेंस है। ये इतने अच्छे बग अब नहीं रहे, पहले बड़े सेंसिटिव होते थे, पर अनफॉर्चुनेटली मिस यूज की वजह से। अब वहीं पे पेशेंट सेप्टिक शॉक के साथ आया है, वो एक डिफरेंट है। क्रिटिकल केयर में आपने पढ़े होंगे सेप्टिक शॉक में सोफा स्कोर, क्यू सोफा स्कोर, ये सारी चीजें, मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा। एआरडीएस इस किस्म की कंडीशन है, ठीक है। जनरली कोविड के पेशेंट भी हमारे ARDS में ही जाते हैं और हमें लग रहा होता है कि वायरल इन्फेक्शन तो है ही, साथ में सुपर एडेड कोई बैक्टीरिया इन्फेक्शन हो सकती है, तो जनरली आप एम्पिरिकली यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन ये मैं बात कर रहा हूँ अब टिपिकल निमोनिया की जिसमें बैक्टीरिया उस पे है, और पेशेंट CRRT पे है। ये सारी कंडीशंस वो है जिसमें पेशेंट का एक्सपोजर रहा है, पेशेंट कहीं ना कहीं उसके जिस तरह अम्यूनो कम्प्रोमाइज्ड है, ये हमारे कीमो वाले कहीं ना कहीं उनका अस्पताल से रिश्ता रहता ही रहता है। जब अस्पताल से रिश्ता है तो अनफॉर्चुनेटली बैक्टीरिया, बैक्टीरिया से MDR बैक्टीरिया, तो ये सारी चीजें उसमें ऐड हो जाती है। तो आपने बेसिकली उस पर क्या करना है, तो ये क्वेश्चन है। मैं इसमें से एक स्प्रिंट थ्रू करूंगा कि एक 56 ईयर ओल्ड मैन है हु कम्स टू क्लिनिक with 3-day history of, ठीक है, fever है, chills है, pleuritic chest pain है, malaise है, productive cough है, in the clinic with the temperature of 102, ठीक है, all vitals are normal, it's just radiograph, wheels consolidation in the right lower lobe, again radiograph, his white cell leukocytosis हो रहा है, but other laboratory values are normal, he give diagnosis of community acquired pneumonia, CAP, he is not receiving any antibiotics in 5 years, सारी चीजें rule out हो गई है, ठीक है। बेस्ट एम्पिरिक थेरेपी फॉर इस पेशेंट के लिए मिस्टर PE जो आ गए हैं, ठीक है, डॉक्सीसाइक्लिन है या सेफ्यूरोक्साइम है या लिबोफ्लॉक्सासिन है या कोट्रिमोक्सोजोल है। तो बड़ा इजी सा आंसर है जो मेरे ख्याल में आप लोगों को मिस नहीं करना चाहिए। कोई को मोबिलिटी नहीं है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, 56 ईयर ओल्ड है, कोई ऐसा एंटीबायोटिक हिस्ट्री नहीं है, ना उसने कोई बताया कि ब्लड प्रेशर है, ना उसने कहा कि उसको कोई डायबिटीज है, ना उसको कोई एजमा वगैरह, ना उसको COPD, ऐसी कोई चीज नहीं बताई गई। तो ए, ठीक है, डॉक्सी। एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस पाकिस्तान के लिए और हमारी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के लिए काफी ज्यादा हुआ है। इसके अंदर इननेट रेजिस्टेंस है। इननेट रेजिस्टेंस मुराद ये है कि कुछ है उनके साथ काम ही नहीं करती। मैं वैंकोमाइसिन जो होती है सूडोमोनास तो क्या किसी ग्राम नेगेटिव को कवर नहीं करती। अगर वैंकोमाइसिन ये सोच के दे रहे हैं किसी ग्राम नेगेटिव को कवर करेगी तो यू आर फूल। वैंकोमाइसिन डजंट कवर एनी ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया। वहीं पे कुछ सेफ्ट्रैक्सोन कवर ही नहीं करती सूडोमोनास एरिडिनोसा को, ऑगमेंटिन कवर नहीं करती है। सेफ्टाजिडीम आप दे रहे हैं तो चलो ठीक है, थोड़ा बहुत तो है ना, आप उस पर ठीक दे रहे हैं, इननेट तो नहीं है। बाकी फॉर एग्जांपल इसी तरह अगर आप कोलिस्टिन दे रहे हैं, प्रोटीज मिराबलस है, तो कोलिस्टिन उसके अगेंस्ट काम नहीं करती, बर्खोल्डिया के अगेंस्ट काम नहीं करती है। इसी तरह डिफरेंट आपको यानी कि आइडिया होने कुछ के अगेंस्ट वो काम नहीं करती है। मसलन स्टेनोट्रोफोमोनास आ गया, आप उसको बीटेलेक्टम से ट्रीट कर रहे हैं, आप बेवकूफी कर रहे हैं। उसके लिए आप ड्रग ऑफ चॉइस होगी क्या, लिवोफ्लॉक्सासिन होगी या कोट्रिमोक्सोजोल होगी, इस तरह, ठीक है। तो कुछ जिनके अगेंस्ट वो इननेट उसके अंदर ये मौजूद है करेक्टर है कि वो उससे वो नहीं करता। वैंकोमाइसिन का स्ट्रक्चर बड़ा है, ग्राम नेगेटिव लेयर को क्रॉस करके अंदर जा ही नहीं सकता, ठीक है। पेप्टिडोग्लाइकन है, एक्वायर्ड है तो एक्वायर्ड होता है कि म्यूटेशन होते हैं इधर उधर से उसने, ठीक है जी, वो बॉन्ड बनाया है डिफरेंट, आपने पढ़ा होगा कि वो डिफरेंट तरीके से ले सकता है, हॉरिजेंटल लेता है और उसको फिर वर्टिकली ट्रांसफर करता है अपने बच्चों के अंदर, ठीक है, जिसमें वही होता है कि प्लाज्मेट्स के थ्रू या ट्रांसपोसोम्स के थ्रू या इंटरग्रॉन के थ्रू। मैं इतनी डिटेल में इस वक्त नहीं जाऊंगा, बस आपको थोड़ा एक बेसिक आइडिया देना है, ठीक है। रेजिस्टेंस में क्या होता है कि सबसे इंपॉर्टेंट डिक्रीज अपटेक आने नहीं देगा,
ठीक है, उसमें क्या होता है ग्राम नेगेटिव के अंदर ये चीज देखते हैं, वो पोरिन को कम कर देते हैं जिसमें ये बीटा लैक्टम्स को इनोलोंग जमाएं ग्लाइकोसाइड्स, सूडोमोनास रिजिनोजा के साथ ये चीज है कि ये पोरिन को कम कर देता है, ऊपर से साथ उनके एफ्लक्स पंप भी बिठा देता है। ठीक है, तो ये जनरली अगर आप डीप में पड़ेंगे तो बाजू का इतना होता है कि फ्लक्स पंप किसी एक्टर को पहचान रहा होता है दूसरी को। फॉर एग्जांपल अगर आप देखेंगे कुछ केसेस में होता है कि ये क्लैबसेला के अंदर हम देखते हैं कि वो मेरोपनम पे तो रेजिस्टेंट होता है, एमीपेनम पे सेंसिटिव होता है, एमीपेनम पे सेंसिटिव होता है, मेरोपनम पे रेजिस्टेंस होता है, क्योंकि कुछ को एंट्री पे रोक लेता है, किसी को पहचानता है फ्लक्स पंप पे तो निकाल के बाहर, तो डिफरेंट फिनोमेना आपके सामने आ रहे होते हैं। लेकिन डिग्रीज ऑफ टेस्ट में आता है कि पोरिंस वो रास्ता ही उसको ब्लॉक कर देते हैं। एंजाइमेटिक मॉडिफिकेशन सबसे इंपॉर्टेंट, बीटा लैक्टमेजेस, बीटा लैक्टमेजेस, बीटा लैक्टमेजेस, ठीक है, जो बीटा लैक्टम्स को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, पेनिसिलिनेजेस भी इसको शुरू में कहा जाता था। ठीक है, उसके बाद अमाइनो ग्लाइकोसाइड क्या कह सकते हैं कि हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं कि बेसिकली एस्टाइल ट्रांसपीरेज या फॉस्फोलाइल ट्रांसपीरेज आते हैं, खड़क उसको तोड़ देते हैं, उसमें कर देते हैं, एटेरिक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया ये काम करते हैं। आजकल वैसे अमाइनो ग्लाइकोसाइड अच्छा काम कर रहे हैं क्योंकि इनका यूज कम है, जब यूज ज्यादा था तो रेजिस्टेंस भी ज्यादा थी, अभी थोड़ी सी कम है क्योंकि यूज कम है। अल्टर टारगेट साइट पेंसिलिन बाइंडिंग प्रोटाइल चेंज होते थे, जो एमएसएसए क्या करता है कि वो बाइंडिंग साइट पेंसिलिन की चेंज कर देता है, पेंसिलिन के अगेंस्ट जब स्टेफोरियस था उसने इसी तरह की उसने बाइंडिंग साइट चेंज कर दी, अल्टर बाइंडिंग साइट। VRE ये काम करता है, वेनकोमाइसिन बेसिकली ये सारे स्टेफलोकोकस करते हैं, स्टेप और एंटीरोकोकस स्पेशली जो वेनकोमाइसिन रेजिस्टेंस जो आती है इस किस्म के बाइंडिंग साइट चेंज कर देता है। ये डिफरेंट वेन ए वेन बी, ये बेसिकली वेन ए वेन बी जीन्स है, फिनोमिन होता है। वेन ए जो होता है वेनकोमाइसिन और टाइकोप्लानिन दोनों से रेजिस्टेंट होता है, वेन बी जो होता है ना वो वेनकोमाइसिन तो रेजिस्टेंट होता है और जो होता है ना क्या कहते हैं टाइकोप्लानिन से सेंसिटिव होता है। इसमें जो होता है बेसिकली डी लैक्टेट लैक्टेट होता है और सीरीन होता है। इसमें क्या होता है कि सेंसिटिविटी एक्चुअली ये बेसिकली उसमें जनरली होता है ना कि डी एलानीन होता है, उसको क्या रिप्लेस कर देता है या लैक्टेट से या सीरीन से। लैक्टेट से करते तो खैर 500 टाइम जैसे ज्यादा वो उस पे सेंसिटिविटी कम कर देता है, एफिनिटी कम कर देता है। सीरीन भी थोड़ी सी होती है लेकिन अगेन आपको फिर हाई कंसंट्रेशन इतनी ज्यादा होती है कि उस पे टॉक्सिसिटी का रिस्क होता है, तो ये नहीं कि वो क्लोरोक्विनोलोन्स में बेसिकली वही डीएनए का आरएनए इसके साथ बाइंड नहीं कर सकता, रिवर्सिबल म्यूटेशन हो गया, सल्फोनामाइड में वही उसके साथ बाइंड नहीं कर सकता, टाइमिथोप्रिन में तकरीबन वही सारा कुछ एंजाइम वो चेंज कर देते हैं। फ्लक्स पंप मैक्रोलाइड में ठीक है, मैफ इनकोडेड बेसिकली या डिफरेंट इस किस्म के आपके होते हैं, फ्लोरोक्विनोलोन्स और मैंने दूसरा बताया कि ये सिर्फ इनके लिए नहीं होता, ये बीटा लैक्टम्स के केस में भी होता है, मैं आपको पहले बताया टेट्रासाइक्लिन्स के केस में भी होता है। ठीक है, अब जब बात आती है बेसिकली बीटा लैक्टमेसिस की, तो बीटा लैक्टमेसिस की जनरली आपको आइडिया होना चाहिए कि चार मेन, वैसे तो ग्रुप्स डिफरेंट उसमें चला जाए, मेन हम मॉलिक्यूलर क्लासेस चार है, ए बी सी डी, जिसमें से बी जो है ना सबसे पहले ये बिल्कुल ही ऑड मैन आउट है, ये मिटैलो बीटा लैक्टमेसिस है। मिटैलो बीटा लैक्टमेसिस है कि ये टाटा बाय बाय कह देती है जनरली, कार्बापेनम्स को भी हर चीज को ये कहते हैं कि हमसे तो किसी से हमने किसी से भी नहीं होता। सी आर वगैरह हमारे पास न्यू दिल्ली मिटैलो बीटा लैक्टमेज है, एन डी एम हम अपने इकोलाय उसके अंदर हम स्टडी कर रहे हैं, हमारे पास जो सी आर ईज हैं हम अपने उसमें स्टडी कर रहे हैं कि ये कौन से हैं, क्या ये कोई एम सी हैं या मिटैलो बीटा लैक्टमेज एन डी एम टाइप है। अगर तो एन डी एम टाइप है तो हम सेफ्टाद्री में भी बैक्टीरिया मंगवा रहे हैं तो उससे तो उतना नहीं होना फायदा, या फिर कोई पॉलीमिक्सिन मंगवाया या फिर सेफ्टाद्रीन के साथ वो दूसरा वो एविबैक्टम के साथ, एविबैक्टम के साथ वो एस्ट्रियो नाम का भी फिर कॉम्बिनेशन यूज करना पड़ेगा। दोबारा जो भी है आपको इसमें डिसीजन मेकिंग अफेक्ट करता है। सबसे पहले जो बाकी सारी हैं सीरीन टाइप है, सिर्फ बी जो है ए सी डी ये सारी सीरीन टाइप है, मैं अगेन बता रहा हूँ, सिर्फ जो बी है वो मिटैलो है। ठीक है, इसमें इजरायली भी है और न्यू दिल्ली भी है, ये डिफरेंट इसमें आ जाते हैं। ठीक है, वही उसमें आ जाते हैं कि जो टारगेट है ए का उसमें पेंसिलिन सेफ्रोस्पोरिन एस्ट्रियोनाम कार्बापेनम, ठीक है, सी जनरली जो होता है ना ये एमसी टाइप होते हैं और सेफ्रोस्पोरिन को जनरली करता है, एक्सटेंडेड बीटा लैक्टमेजेस जो होते हैं, ठीक है, एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम बीटा लैक्टमेजेस जनरली एमसी इसके अंदर आते हैं। डी में फिर अगेन वो जाता है एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम स्पेलोस्पोरिन हो गया, कार्बापेनम जिनको कर देते हैं, सी आर ई कार्बापेनम रेजिस्टेंस एंटीरोबैक्टेरियस ऑक्सा फैमिली से आते हैं। तो बहरहाल इनको इनहिबिट क्या करते हैं, तो ए तो जनरली सारे कवर कर लेते हैं, क्लाविलोनिक एसिड हो गया, सल्बेक्टम हो गया, सारे कवर कर लेते हैं। सी और डी तक गेम थोड़ी सी चेंज हो जाती है। ठीक है, इसमें आपको न्यू जनरेशन आपको यूज करने पड़ते हैं, इसके अंदर एविबैक्टम है, वेबोरबैक्टम है, रैलीबैक्टम है, एविबैक्टम सेफ्टाज़िडीन के साथ आया है, रैलीबैक्टम एमीपेनम के साथ आया है, वेबोरबैक्टम मेरोपनम के साथ आया है, हाई डोज इसके अंदर आप यूज करते हैं। ठीक है, और डी के अंदर भी यही आपकी न्यू जनरेशन एविबैक्टम यूज करते हैं, निमोनिया से निकल के आगे आ जाते हैं इन्फ्लुएंजा पे।
इन्फ्लुएंजा क्या है, जिसमें आपको बेसिकली क्या होता है कि दो टाइप के होते हैं, एक कॉमन कोल्ड होता है, एक इन्फ्लुएंजा होता है। कॉमन कोल्ड थोड़ा थोड़ा होते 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 होता है, इन्फ्लुएंजा सडन एकदम होता है, आपको अच्छे खासे फीवर भी करा देता है, आपकी जान निकाल देता है, कहते हैं ना जी जुकाम हुआ और मेरी जान निकाल दी है, तो वो इन्फ्लुएंजा होता है। एक होता है कि बस ठीक हल्का फुल्का होता है, नाक में आपका हल्का फुल्का चल रहा होता है, लेकिन आप गुजारा कर रहे होते हैं, आप अपनी रूटीन के काम एटलीस्ट कर पा रहे होते हैं। इन्फ्लुएंजा जब होता है सीवियर, तो आपको एक दफा थोड़ी सी आपकी रूटीन को रोकता है, ठीक है। उसमें होता है हाई ग्रेड होता है, 3 to 4 days ड्यूरेशन, जनरली आपको टेम्परेचर भी रहता है, ये सारी चीजें रहती है, ठीक है। और कफ ड्राई होती है और सीवियर होती है, उसमें हैकिंग टाइप होती है, ठीक है। हेडेक और इसमें ज्यादा होता है, यानी कि जितने भी आप सिम्टम्स देखेंगे जनरली थोड़ा ज्यादा होते हैं, नमूनिया सीवियर, जो इन्फ्लुएंजा होता है इसमें सीवियर होते हैं, चेस्ट डिस्कम्फर्ट होती है, स्निफी नोज, नोज को ज्यादातर जनरली होता है ना, अगर नाक को पकड़ा हुआ ना, मैं तो सिंपल इसमें याद रखें, अगर उसने खाली नाक को पकड़ हुए बाकियों को छोड़ा हुआ तो कोल्ड है, अगर उसने गले को आपको पकड़ लिया है और बाकी बॉडी फिटीग और ये सारी चीजें बहुत ज्यादा करा दी है, तो वो फिर इन्फ्लुएंजा है, ठीक है। अच्छा, जनरली इसको ट्रीट नहीं करते, आपका इम्यून सिस्टम इसको ठीक करता है, ठीक है। अगर इम्यूनो कम्प्रोमाइज पेशेंट्स हैं, जिस किस्म के सिनेरियो, तो उसको ट्रीट करते हैं, अदरवाइज ट्रीट नहीं करते। या पेशेंट बहुत यंग है, पेशेंट ओल्ड है, प्रेगनेंट है, या इम्यूनो सप्रेस्ड है, स्टीरॉयड्स पे है, ठीक है। कोई इस किस्म की लॉन्ग टर्म स्प्रीन थेरेपी पर आए, फॉर एग्जाम्पल कुछ इस किस्म होते हैं जिनको दे देते हैं अमेरिकन इंडियन अलास्कन्स, या आप उस पर कर सकते हैं, अगर ये होगा तो देते हैं, अदरवाइज ऐसे जिसको पेशेंट के इम्यून पेशेंट को कहते हैं इंडेशन देखा हो, उस किस्म अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट। उसके बाद आपके पास कॉमन कौन सी होती है, कॉमन सोल्टमविर, टैमीफ्लू आई थी, ये सोल्टमविर उठ के कब आई थी, जब ये H1N1 आया था, तो इसमें इसमें आई थी, इसका थोड़ा सा आया, अभी भी हमारे पास टैमीफ्लू ब्रांड है, सोल्टमविर यूज होती है 75 mg ट्वाइस डेली फॉर 5 days रिलीज होती है। और इसमें एक चीज याद रखें कि इसको एज सून एज पॉसिबल विद इन जैसे 48 hours आपको यूज करना पड़ता है, तभी इनका एसेट को बेनिफिट है, अदरवाइज उसके कहने के तो ऐसे जो स्टडी में इसमें इतना बेनिफिट नहीं है। इसकी रीनल डोज एडजस्टमेंट होती है, ठीक है, GI डिस्टर्बेंस करता है, एंग्जाइटी करता है, CNS इसके होते हैं, थोड़ा साइकोसिस भी कास्ट करता है, क्योंकि मुझे मैंने एक पेशेंट देखा था जिसको हमने दी थी और उसको थोड़ा साइकोसिस हुआ था, ठीक है। जाना में वेर हमारे पाकिस्तान में एसएच नहीं है, ठीक है, बेसिकली वही सब से आती है, ब्रोंकोस्पांग, और इसके जैसे एजमा वाले पेशेंट्स को जनरली अवॉइड करते हैं, एजमा और COPD के पेशेंट्स को जनरली इसको अवॉइड करते हैं, और ये इनहेलेशन के थ्रू होता है, ठीक है, ट्वाइस डेली फॉर 5 days होता है, ठीक है। और प्रीमावेयर बेसिकली इसमें यूज करते हैं, ये भी उसी के डायरिया वगैरह इस किस्म की सारी चीजें करता है और चीज इफेक्ट करता है, इसकी भी रीनल डोज एडजस्टमेंट होती है, और 600 mg IV इसको बस एक सिंगल डोज दे देते हैं, ठीक है। और बाकी एज सच जो ब्लॉक्सोविर अभी कुछ स्टडीज हुई हैं कि इट इज एज इफेक्टिव एज सोल्टमविर इन ट्रीटिंग बेसिकली जो इन्फ्लुएंजा और निमोनिया होता है, और इसकी जो 40 mg वंस होती है, अगर तो 80 से नीचे अगर 80 से ऊपर है तो फिर 80 mg इसकी डोज दे देते हैं, ठीक है। प्रोफाइलेक्सिस के अंदर वही होता है कि अगर तो कब जरूरत है, ठीक है, अगर तो वही बेटा कि स्टेम सेल ट्रांसप्लांट वाले हैं, इम्यूनो कम्प्रोमाइज्ड हैं या इस किस्म का है और उधर एक्सपोजर हो गया, तो वहां पे आप दे देते हैं, ठीक है, सोल्टमविर दे देते हैं, या फिर ब्लॉक्सविर डिफरेंट इसमें दे देते हैं। बेसिकली होता है कि अगर सोल्टमविर देनी है तो उसमें जनरली होता है कि दो चीजें होती हैं, अगर तो वो उस एरिया में जा रहे हैं तो जितने तक है 5-6 days में यूज करते हैं, अगर तो एक्सपोजर हो गया और आपको डिजीज नहीं हुई है लेकिन एक्सपोजर हो गया तो 14 days कंटिन्यूड फॉर 7 days आफ्टर लास्ट आइडेंटिफाइड केस इन द इंस्टीट्यूशन। एमेंटाडीन वगैरह इनका कोई फायदा नहीं है, ऐसा कोई फायदा नहीं देती है, ठीक है। और इसमें जनरली होता है कि वंस और प्रिवेंटिव में वही दूसरा, यानी कि अगर आप उस एरिया में जाने लगे हैं, आपको रिस्क है, तो फिर 6 mg 75 mg वंस डेली ड्यूरेशन 6 weeks तक होता है, उसमें देखा गया कि 74% प्रोटेक्शन देता है। वो ये था कि आपके कॉन्टैक्ट होने से 2 दिन पहले पहले आपने अगर हुआ है तो विद इन 2 days, अगर फिर भी वो ये बात करें दूसरी कि अगर आपका फॉर एग्जाम्पल कॉन्टैक्ट हो गया है, आपके पेशेंट एक वार्ड के अंदर थे और एक पेशेंट निकल आया है इसके साथ, तो आपने बाकी पेशेंट्स को प्रोटेक्ट करना है, तो जो ही डायग्नोज हुआ है, जो ही उसको कॉन्टैक्ट हुआ, विद इन 2 days उसको स्टार्ट कर दें, और 10 days जनरली हम देते हैं 75 mg वंस डेली। जाना में फिर कभी जनरली होता है कि 10 mg वंस डेली दे रहे होते हैं, 5 mg बी एड होती है, लेकिन थोड़ा उस पर करके उस तरह 4 weeks इस तरह दे रहे होते हैं, ठीक है। उसके आगे आ जाता है साइनोसाइटिस। साइनोसाइटिस के अंदर क्या चीज है, साइनोसाइटिस बेसिकली साइनस, आपकी नेजल के पीछे जो कैविटी जिसको साइनस के साइनस कैविटीज कहते हैं, मैं स्पीड अप भी करूं
ठीक है क्योंकि टाइम काफी निकल रहा है. ठीक है, इसमें ये होता है कि बेसिकली साइनस यहाँ इन्फेक्शन होती है, बैक्टीरिया भी होती है, फंगल भी होती है और वायरल भी होती है. ठीक है, वायरल साइनोसाइटिस सबसे कॉमन होता है, बैक्टीरियल और फंगल रेयर होता है. फंगल के अंदर जनरली एस्परजिलस भी करती है, एस्परजिलोसिस यहाँ पे साइनस रीजन के अंदर या म्यूकोर भी चली जाती है और यहाँ से बड़ा सीवियर होता है. अक्सर हम देखते हैं बच्चों के अपने पॉपुलेशन के अंदर ये चीज देख रहे होते हैं. ठीक है, और इसमें वही था कि आपकी सिम्टम्स क्या है, मेजर माइनर सिम्टम्स आप देख रहे होते हैं और उसी बेसिस पे आप कर रहे होते हैं कि मेजर सिम्टम्स में क्या क्या है. ये डिफरेंट आपको बेसिकली दी गई है कि प्रूलेंट एंटीरियर नेजल डिस्चार्ज होगा और ये सारी चीजें हो जाएंगी पेशेंट को, इंसोमनिया हाइपरसोमनिया हो गया, माइनर में वही हेडेक वगैरह, डेंटल पेन, कफ और इस किस्म की चीजें फटीक वगैरह हो रही होती है. तो आपकी जनरली होता है कि एक या दो मेजर है और दो एटलीस्ट माइनर चेंजेस में होते हैं, आप कहते हैं फिर उसको डायग्नोज करते हैं कि साइनोसाइटिस है. लेकिन इसके अंदर भी रेडियोलॉजिकल स्पेशली अगर पेशेंट इम्यूनो कम्प्रोमाइज्ड है तो हमें देखना होता है कि नेदर उसमें वो मार्जिन ठीक है, कहीं उस पर वो फंगल तो नहीं ग्रो कर रहा स्पेशली इम्यूनो कम्प्रोमाइज पेशेंट्स के अंदर. वायरल वर्सेज बैक्टीरियल साइनोसाइटिस तो तकरीबन उस पर होता है कि बैक्टीरियल के अंदर वो सिम्टोमेटिक ज्यादा होता है, वायरल के अंदर ऐसा सिम्टोमेटिक नहीं होता. बैक्टीरियल को जनरली आप ट्रीट कर लेते हैं, वायरल को खुद ब खुद ही जनरली ठीक होता है. ठीक है, बाकी तकरीबन उनको मिलता जुलता ही होता है. वायरल कम डेज के लिए होता है, बैक्टीरिया का थोड़ा सा प्रोलॉन्ग्ड होता है, उसको आपको ट्रीट करना पड़ता है कहीं ना कहीं. वही बात आ जाती है, अगर बैक्टीरियल है एस्टेब्लिश्ड है तो उसमें जनरली 5 to 7 डेज के लिए इसको ट्रीट करते हैं. बच्चों में थोड़ा सा ज्यादा खतरनाक होता है, ज्यादा दिनों के लिए ट्रीट कर लेते हैं. ठीक है, और ऑगमेंटिन जिसको सॉरी ब्रांड ही जिक्र, अमोक्सिसिलिन क्लेवलोनिक देते हैं और हाई डोज देते हैं, जनरली 1 ग्राम बी एडी नहीं 2 ग्राम बी एडी, बच्चों के अंदर 90 mg/kg पर डे इन 2 डिवाइडेड डोजेस दे रहे होते हैं. ठीक है, तो ये सारी चीजें आपके बेसिकली होता है. फिर रिस्क फैक्टर वही अगेन न्यूफ्रोलॉजिक रीजन है, अगर यंगर देन 2 है, ये ओल्डर देन 65 है, रिसेंट हॉस्पिटलाइजेशन है, इस किस्म की सारी चीजें, तो आपको बेसिकली देते हैं अर्ली एंटीबायोटिक थेरेपी की तरफ आप जा सकते हैं अगर आपको ये सारी बैक्टीरियल के रिस्क लगते हैं. सेकेंड लाइन थेरेपी के अंदर थेरेपी में ठीक है वही होता है टाइप 1, अगर तो पेंसिलिन आप नहीं दे सकते, एनाफिलैक्सिस की चीज़ें, फिर रेस्पिरेटरी फिनोक्लोनोल दे सकते हैं या फिर आप ये सिफिक्सिम भी उसमें यूजफुल हो सकते हैं, सेफ्रोटॉक्साइम वगैरह या क्लिंडामाइसिन उसमें आप दे सकते हैं. ठीक है, और बेसिकली नेजल इरीगेशन वगैरह भी साथ साथ नेजल डिकंजेस्टेंट वगैरह भी दे रहे होते हैं, स्टीरॉयड्स का भी बेसिकली वो यूज होता है. ठीक है, आगे क्वेश्चन है, 38 year old woman who presents with fever, malaise, dry cough, nasal congestion and severe headache. Her symptoms begin suddenly 3 days ago and she has been in bed since then. She reports no other illness in her family, but several people have recently got sick at work. It is influenza season, which is best for miss. ठीक है, उस पर क्या दे सकते हैं. ठीक है, 38 year old है. ठीक है, और सच कोई हिस्ट्री नहीं दे गई है और सिम्टम्स उसकी 3 दिन पुरानी हो गई है. ठीक है, सेवरल फैमिली भी है और आपको कोई ऐसा वो नहीं है, तो आराम से उसको कहें भाई सूप शूप पी, अपना ख्याल रख, थोड़ा सा अंडे शंडे खा. ठीक है, और स्टीम जिस तरह हम ये बातें कह देते हैं वही कहते हैं, कोई ऐसे ट्रीटमेंट देने की ज़रूरत नहीं है. ठीक है, क्योंकि उसको कोई जरूरत नहीं है, ऊपर क्राइटेरिया पे कोई ना वो छोटा है, ना 65 से ऊपर है, ना कोई ऐसे स्टीरॉइड्स की हिस्ट्री देगी, कुछ भी ऐसी चीज नहीं है. सीजन चल रहा है, ठीक है, खुद ब खुद ठीक हो जाएगी, खड़ी हो जाएगी, उसको बस कहें अच्छा खाए पिए. ठीक है, तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ओनली. यूरेट्रैक इन्फेक्शन, ये मिस सिद्रा मेरे ख्याल में इसको जल्दी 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 पढ़ाएंगी. मिस सिद्रा, आर यू देयर? आई एम ऑन वन कॉल, प्लीज कैन यू कैरी ऑन? ओके, ठीक है. यूरेट्रैक इन्फेक्शन यह भी बाज आता है. ठीक है, यूरिन एनालिसिस करते हैं, यूरिन आरी के अंदर बहुत सारी चीजें हम देख रहे होते हैं. यूरिन आरी जब भी देखते हैं, वैसे जनरली में जल्दी जल्दी यूरिन आरी जब भी देखते हैं तो बहुत सारी चीजें आप डायग्नोज कर लेते हैं. अगर बिलीरूबिन आ रहा है तो पेशेंट जॉन्डिस होगा. ठीक है, इस किस्म की चीजें आ रही हैं. अगर पेशेंट के प्रोटीन आ रही है तो प्रोटीन यूरिया आपको देखना पड़ेगा कि क्या मसला चल रहा है. प्रोटीन यूरिया पेशेंट को नेफ्राइटिस, इस किस्म की कंडीशन, कोई सिंड्रोम वगैरह तो नहीं है, एसएलई इस किस्म की चीज तो नहीं है. अगर उसका ग्लूकोज आ रहा है तो पेशेंट डायबिटिक तो नहीं है, हाइपरग्लाइसेमिक स्टेट में तो नहीं है, बहुत सारी चीजें आप डायग्नोज कर देते हैं. अगर उसके WBCs आ रहे हैं तो क्यों आ रहे हैं, साथ में लैक्टो क्या कहते हैं वो नाइट्राइट्स वगैरह या इस किस्म की चीज तो पॉजिटिव नहीं आ रही है. ठीक है, दूसरा बैक्टीरिया आ रहे हैं या कोई कैंडिडा कोई पास कोई इस किस्म की और चीज आरबीसी तो नहीं आ रहे हैं, ये सारी चीजें यूरिन आरी में एनालिसिस कर लेते हैं. अगर तो बैक्टीरिया है, WBCs आ रहे हैं, 5-10 से ऊपर है, स्पेशली 10 से अगर ऊपर है, अगर इम्यूनो कम्प्रोमाइज है, पेशेंट न्यूट्रोपिनिक है, तो WBCs नहीं भी हो सकते, क्योंकि WBCs है ही नहीं. अगर पेशेंट समझ, ये लाजमी नहीं है कि पेशेंट की हो, अगर पेशेंट आपका न्यूट्रोपिनिक है तो बी रैशनल,
उसके नहीं भी हो सकते, उस केस में आपने सिम्टम्स और बैक्टीरिया और बाकी चीजों को, नाइट्राइट्स या ये चीजें को देखना होगा, ठीक है। कास्ट वगैरह स्पेशली अगर पायलेनफ्राइटिस होती है तो उसमें कास्ट या ये जो डिफरेंट उसमें कास्ट, सीकेडी के पेशेंट्स के अंदर भी कास्ट आ रही होती है, उसमें ग्रेनुलर कास्ट ये सारी आ रही होती है, सेलुलर कास्ट भी होती है, किडनी श्रिंक कर होते हैं, डैमेज हो रहे होते हैं, ठीक है। अब अनकम्प्लिकेटेड और कॉम्प्लिकेटेड यूटीआई, अनकम्प्लिकेटेड यूटीआई, ठीक है, एसिम्प्टोमेटिक तो बाद में बात करूंगा, जनरली अनकम्प्लिकेटेड यूटीआई है, फीमेल पेशेंट है, प्री मेनोपॉजल है, ठीक है, उसको कोई कोमोबिडिटी नहीं है, कोई इशू नहीं है, बस ठीक है, यंग फीमेल है, 40-50 से नीचे नहीं है, प्री मेनोपॉजल है और अडल्ट है, ठीक है। अगर उसको यूटीआई हो गया, लोअर यूटीआई हुआ है, तो इसको कहेंगे अनकम्प्लिकेटेड यूटीआई। इसके अलावा बाकी जितने भी यूटीआई हो, कहीं ना कहीं उनको हम कम्प्लिकेटेड की कैटेगरी में डालेंगे, चाहे वो मेल है, चाहे पोस्ट मेनोपॉजल है, मेनोकंप्रोमाइज्ड, ये सारी चीजें डिफरेंट उसमें चली जाएंगी, या फिर अपर उस पर आ जाता है, ठीक है, या उसका कोई स्टंट वगैरह डाला हुआ है, या कोई ऐसी चीज डिफरेंट मौजूद है, या कोई अनफॉर्चुनेट कोई और अदर स्ट्रक्चरल या फिजियोलॉजिकल एबनॉर्मैलिटी है। एसिम्प्टोमेटिक बैक्टीरिया मैं जल्दी दिखाता हूँ, बेसिकली शुड बी ओनली स्क्रीन फॉर ट्रीटमेंट प्रेग्नेंट वुमन। एसिम्प्टोमेटिक बैक्टीरिया यूरिया में सिंपल एक चीज याद रखें, अगर पेशेंट फीमेल है और प्रेग्नेंट है तो उसको ट्रीट करेंगे, और उसमें भी हम वो चीज यूज नहीं करेंगे जो कि बच्चों के लिए कंट्राइडिकेट, स्पेशली आप ये ट्राइमेस्टर देखेंगे कि किस ट्राइमेस्टर के अंदर है, तो वो आपने चीज लाजमी देखनी है, क्योंकि उसमें रिस्क क्या होता है कि वो आगे मूव करके फीटस को, फीटस की तरफ जा सकता है और फीटल इन्फेक्शन उसमें कर सकता है, ठीक है। इसलिए जनरली सिर्फ एसिम्प्टोमेटिक अगर है तो बाकी किसी सिनेरियो में ऐसा चेंज नहीं, हम ट्रीट नहीं करते, इवन पेशेंट इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज के साथ भी आते हैं, अगर एसिम्प्टोमेटिक है तो हम ऐसे छोड़ देते हैं, फॉर एग्जांपल कैथेटराइज्ड और किस्म के आ रहे हैं तो हम इतना बॉदर नहीं करते हैं, ठीक है। बहरहाल उसमें हम इस तरह चलते रहते हैं, ठीक है। पेशेंट अंडरगोइंग एंडोस्कोपिक और यूरोलॉजिकल प्रोसीजर, पेशेंट अंडरगोइंग इस किस्म का, हाँ दूसरी चीज आ जाती है कि फॉर एग्जाम्पल टर्प या इस किस्म का प्रोसीजर है, वहां पे बैक्टीरिया फिर है तो फिर उसको हम ट्रीट कर लेते हैं, ये हम पेशेंट पोस्ट ऑप प्रोफिलेक्सिस के अंदर सिर्फ हम देख लेते हैं, उनको कहते हैं प्री ऑप कल्चर करा लें या यूरिनरी करा लें कि अगर कहीं इसका कोई बैक्टीरिया तो नहीं, अगर है तो फिर उसको ट्रीट कर लें, क्योंकि पोस्ट प्रोसीजर पर इन्फेक्शन हो सकती है, उस केस में हम उसको 3-4 दिन के लिए ट्रीट, मतलब टर्प या इस किस्म का हम ट्रीट कर लेते हैं, ठीक है। फंक्शनल कंजेनिटल एरर शुड नॉट बी ट्रीटेड सिम्प्टोमेटिक, कोई ऐसी जरूरत नहीं है, ठीक है। पेशेंट मस्ट हैव लोकल यूरिनरी सिम्टम्स फॉर साइन फॉर, जब भी अगर कोई सिम्टम हो तो इसको ट्रीट करेंगे। रिस्क फॉर यूटीआई फीमेल्स में ज्यादा, मैंने पहले कह दिया, प्रेगनेंसी में ज्यादा होता है, थोड़ा सा चेंजेस होती हैं, हॉस्पिटल रिक्वायर्ड हुई, कैथेटराइज्ड होगा या पड़ा हुआ पैंपर लगा दिया, इस किस्म की चीजें, तो ठीक है। इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज को वैसे आपको बताया, क्योंकि लोकल इसमें कहीं ना कहीं आपके उसको ये हो रहे होते हैं, तो वैसे जनरली हमारा होता है उस पर लेकर इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज को, स्ट्रक्चरल एबनॉर्मैलिटी है मैंने पहले बता दिया, तो इसमें ज्यादा रिस्क है। डायबिटीज, जहाँ शुगर है, जहाँ मीठा है, वहाँ बैक्टीरिया है, सिंपल याद रख लो, डायबिटिक के लिए शुगर आ रहा है तो बस ठीक है, बैक्टीरिया भी बैक्टीरिया तो ग्लूकोज को प्यार करता है, खाता है, वो उसमें होगा। रिसेंट एंटीमाइक्रोबियल यूज, वो उसमें ये है कि वो ठीक है जी, उसमें यूज हो गया तो क्या होता है कि लोकल आपका जो फ्लोरा होता है, लोकल फ्लोरा कोलोनाइजर्स जो लोकल फ्लोरा तो किल करते, तो उसमें अपॉर्चुनिस्टिक को मौका मिल जाता है कि वो इन्फेक्शन कर दे, ठीक है। इनेबलिंग यूरिनरी कैथेटर से बता दिया, रिसेंट यूरिनरी ट्रैक इंस्ट्रूमेंटेशन, फॉर एग्जांपल इसको स्टेंट वगैरह डाला गया है, फॉर एग्जांपल वो जो प्रोस्टेटस इनलार्ज प्रोस्टेट के या इस किस्म की डिफरेंट अदर को कॉम्प्लिकेशन। अगर तो अनकम्प्लिकेटेड यूटीआई है, ठीक है, उसमें पायलेनफ्राइटिस है या सिस्टाइटिस है, पायलेनफ्राइटिस मीन हमेशा याद रखें कि या तो लोअर यूटीआई होगा या अपर यूटीआई होगा, अपर यूटीआई को पायलेनफ्राइटिस कहेंगे, लोअर में दो है, या तो वो ब्लेडर में है तो उसको सिस्टाइटिस कहेंगे, यूरिथ्रा में है तो यूरिथ्राइटिस कहेंगे, ठीक है, बस आपने ये याद रखना है। पायलेनफ्राइटिस में स्वियर सिम्टम्स होती है आपकी लेफ्ट साइड पे, बेसिकली किडनी यहाँ पे होता है, फ्लैंक रीजन के अंदर स्वियर पेन होता है, ठीक है, और क्योंकि ब्लेडर ऊपर करके होता है, प्यूबिक रीजन के अंदर सुपरा प्यूबिक पेन जिस किस्म का इस रीजन के अंदर होता है, और उसमें होता है फीवर, चिल्स और ये सारी चीजें ज्यादा होती हैं, कल्चर्स भी पॉजिटिव आ सकते हैं इस केस के अंदर, ठीक है, और ये सारी चीजें ज्यादा होती हैं। लोअर यूटीआई में जो सिम्टम्स होते हैं कि जी वो हिमाचोरिया हो सकता है, अर्जेंसी होगी, बर्निंग मिक्चुरेशन होगी, ये सारी चीजें लोकल के अंदर होती हैं, ठीक है। और जब अगर तो अनकम्प्लिकेटेड है, सेंसिटिव है, सबसे पहले तो ये चीज है कि अनकम्प्लिकेटेड यूटीआई आपने जैसे मैंने बता दिया वो सारा कुछ है, ठीक है, तो उस केस में क्या करेंगे हम, उसको कोटर मॉक्सिडोल, अगर तो सेंसिटिविटी हमने तो खैर इसको बेचारी को फारिग करा दिया, हमारे पास तो इतना काम नहीं करती है, अदरवाइज जो दो अच्छी ऑप्शन बचती है उसमें नाइट्रोफेंटाइन और फास्टोमाइसिन है जो कि काम करती है, अदरवाइज ऑगमेंटिन वगैरह ये भी सारे अमोक्सिसिलिन वगैरह ये सारी चीजें हैं, बट अनफॉर्चुनेटली हमारे पास इकोलाई जो है वो बड़ा पावरफुल हो गया है, काफी पावरफुल हो गया है, तो वो जो होते हैं इनको नहीं पूछता, स्पेशली जो हॉस्पिटल में होता है उसके अंदर तो बिल्कुल भी नहीं पूछता, ठीक है। तो कोट्रामोक्सासोल 1 DS या 2 DS MBID में देते हैं, नाइट्रोफेंटन 100 mg BID फॉर 5 डेज देते हैं, फास्टोमाइसिन 3 ग्राम फीमेल है बस सिंगल डोज दे देते हैं, फ्लोरोक्विनोलोन 3 डेज इतने के लिए, ciprofloxacin 250-500 जो लीवोफ्लोक्सासिन होती है 500 दे देते हैं, बीटालेक्टम 5-7 डेज इस तरह, ठीक। फिर होता है रिकरेंट रिलैप्स और रीइंफेक्शन, इसको मैं जल्दी बता दूं, रिकरेंट होता है दोबारा हो गया है,
दोबारा होता है उसमें रिलैप्स है. रिलैप्स ये है कि 14 दिन के अंदर अंदर हो गया और सेम ऑर्गेनिज्म ने दोबारा इन्फेक्शन कर दिया तो है रिलैप्स. रिलैप्स में ये है कि आपने पहली दफा इन्फेक्शन उसको सही ट्रीट नहीं किया. अगर तो उससे सेंसिटिव है तो उसी को ट्रीट करेंगे लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए और सही करके तगड़ा करके ट्रीट कर लेंगे. ठीक, फॉर एग्जाम्पल 14 डेज, फॉर एग्जाम्पल 5 डेज दिया तो उसको थोड़ा ज्यादा 7 टू 10 डेज 14 डेज के लिए ट्रीट कर लेंगे. री इन्फेक्शन में यह है कि अगर उससे ज्यादा पीरियड के दौरान साल में एक दफा दो दफा हो रहा है, क्यों हो रहा है, उसमें दो चीजें, या तो आपकी सेक्सुअल एक्टिविटी के रिलेटेड है या कोई स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटी है. तो उसमें आपको ये चीज देखनी पड़ेगी. सेक्सुअल एक्टिविटी रिलेटेड है ठीक है तो आप पेशेंट को एनकरेज करेंगे कि वॉइडिंग करे, पोस्ट सेक्सुअल उसमें वॉइडिंग करे, या फिर यह है कि कोट्रामोक्सिजोल ले लिया करे, या फिर सेफालेक्सन हमारे यहाँ काम शाम कोई नहीं करती, कोट्रामोक्सिजोल भी ऐसे नहीं करती, और वो नाइट्रोफेरोंटाइन ले ले, या हमारे यहाँ फास्टोमैक्सिन इस किस्म की हम ये रिकमेंड कर देते हैं कि हाँ भी जिस पे सेंसिटिविटी है वो हम उसको कह देते हैं कि ले ले. लेकिन अगर इससे ज्यादा है और दूसरा ये है कि दो जैसे ज्यादा हो रहा है और ये काफी फ्रीक्वेंट हो रहा है, या पेशेंट की स्ट्रक्चर ऑफ नॉर्मेलिटी है, बार बार एक्सपोजर हो रहा है, आप सोर्स कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, तो उस केस में होता है फिर हम सप्रेसिव थेरेपी पे जिसमें ये 50 mg हम उसको देना शुरू कर देते हैं, नाइट्रोफेरोंटाइन या फिर ये कोट्रामोक्सिजोल ठीक है 960 mg वंस डेली, या एवरी अल्टरनेटिव डे देना शुरू कर देते हैं ठीक है, या फिर ये थोड़ी सी आउट ऑफ ऑफ लेबल प्रैक्टिस हम फास्टोमाइसिन भी दे देते हैं ठीक है, जिसमें एवरी 10th डे या एवरी 7th डे हम फास्टोमाइसिन जो 1 ग्राम 3 ग्राम साशे होता है हम दे देते हैं. लेकिन ये आपके कोर्स का है, कोर्स के अंदर जो मैंने बताई आपको वही है ठीक है. उसके बाद फिर आपको होता है सिस्टाइटिस. सिस्टाइटिस में वही लोअर यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है ठीक है, विद इन पेशेंट 2 or more, ये सारा वही रिलैप्स और उसकी बातें करें मैं आपको बता चुका हूँ ठीक है. 3 or more UTI तो फिर सप्रेसिव थेरेपी पे ये सारी बातें आपसे हो चुकी हैं ठीक है. अनकम्प्लिकेटेड पायलोनेफ्राइटिस. अब पायलोनेफ्राइटिस है तो उसमें एक चीज मैं आपको बता दूं कि यूटीआई के अंदर आपको अपने एंटीबायोग्राम का पता हो, स्पेशली जब आप प्रिस्क्राइब करने लगे एम्पीरिक एंटीबायोटिक. मैं अपने शौकत खानम की बात करूं, हमारे पास 2 एंटीबायोटिक जो लोकल उसमें बड़ा अच्छा काम करती है, एक नाइट्रोफेरोंटाइन और फास्टोमाइसिन है. अगर लोअर यूटीआई है अनकम्प्लिकेटेड है, हमारे अनकम्प्लिकेटेड तो हम नहीं कह सकते क्योंकि हमारे इम्यून कम्प्रोमाइज ज्यादा पॉपुलेशन होती है, लेकिन लोअर यूटीआई के अंदर हम ये 2 से ट्रीट करते हैं और हमारे पास सेंसिटिविटी पैटर्न इन्हीं 2 के अच्छे हैं अगेंस्ट इकोलाय, बाकी इतनी अच्छी नहीं है. ज्यादा अगर सीवियर हो पायलोनेफ्राइटिस हो तो फिर हम जाते हैं पिपरासिन टैज़ोबैक्टम की तरफ, वो भी थोड़ी सी इतनी. अगर बहुत ज्यादा सीवियर लग रहा है तो फिर हम कार्बापेनम्स की तरफ रुजू करते हैं, या साथ में कोई और डिफरेंट ऑप्शन अगर तो सीआरई टाइप है तो फिर कोलिस्टिन वगैरह देते हैं ठीक है. पर अगर यूरोपैथोजन रेजिस्टेंस ग्रेटर देन 10% है तो उसमें फिर आप दूसरी थर्ड जनरेशन की बात करते हैं. लेकिन मैं तो अपनी बात करूँ, हमारे यहाँ तो काफी ज्यादा है, या माइनोग्लाइकोसाइड भी यूटीआई में अच्छा काम कर लेते हैं ठीक है. और पेशेंट थेरेपी के अंदर लिवोफ्लॉक्सेसिन 750 डेली, या फिर अगर अमीनो कम्प्रोमाइज जिस किस्म की स्टेटस हो फिर इसमें से ये दे देते हैं, और जनरली थोड़ा लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए इसको ट्रीट करते हैं क्योंकि इम्यून सिस्टम साथ में नहीं कर रहा होगा. कॉम्प्लिकेटेड यूटीआई में वही है कि आपने हमेशा आउट पेशेंट है तो ड्यूरेशन बस लॉन्ग कर देना है, आपने पीछे से वही देखते रहना है कि ड्यूरेशन लॉन्ग कर देना है. लिवोफ्लॉक्सेसिन या फिर सिप्रोफ्लॉक्सेसिन की डोज इंक्रीज कर देंगे. वैसे जनरली अनकम्प्लिकेटेड था तो 250 थी और लिवोफ्लॉक्सेसिन 500 था. अब अगर कम्प्लिकेटेड है, ज्यादा सीवियर है तो लिवोफ्लॉक्सेसिन 500 हो जाएगी और 750 और सिप्रोफ्लॉक्सेसिन 500 हो जाएगी. ड्यूरेशन भी जनरली आप इस तक रखते हैं ठीक है. बट अगेन जब भी आपने एम्पिरिक देना है अपने उसके अंदर इस चीज का ख्याल लाजमी रखना है कि आपके पास एंटीबायोग्राम का डाटा हो अपने जनरली ट्रीटमेंट के लिए ठीक है. अदरवाइज आप जब भी पहला ये करेंगे कि यूरिन आरी करें और साथ में कल्चर भिजवा दें और उसको ऑप्टिमाइज कर लें अकॉर्डिंग टू कल्चर ठीक है. प्रेगनेंसी में वही है कि सेफ कौन सी होती है ठीक है. फर्स्ट ट्राइमेस्टर टर्म तक नाइट्रोफेरोंटाइन है, उसके बाद हम इसको नहीं देते. सेफालेक्सिन फास्टोमाइसिन ठीक है, और अमोक्सिसिलिन क्लैवुलोनिक एसिड ये सेफ है. आपको पता है क्विनोलोन टेट्रासाइक्लिन माइक्लोक्साइड तो आपको पता ही है कि ये बिल्कुल ही नहीं देते ठीक है. वो पहले मैंने बता दिया था ये एसिम्प्टोमेटिक होगा तो उसको ट्रीट करेंगे. कैथेटर रिलेटेड यूटीआई के अंदर बस एक चीज याद रखें, शॉर्ट टर्म है ठीक है, अगर एसिम्प्टोमेटिक है तो ऐसे ट्रीट नहीं करेंगे, सिम्प्टोमेटिक है तो ट्रीट करेंगे ठीक है. लॉन्ग टर्म के अंदर भी ठीक है, अगर ज्यादा हो रहा है तो बस उसको रिमूव करके साथ में थोड़ा सा ट्रीट कर लेंगे ठीक है. जनरली बस एक चीज याद रखें, अगर बैक्टीरिया यूरिया हो रहा है, पायूरिया है और पेशेंट को सिम्टम्स नहीं है तो ऐसे ट्रीट, अगर आप ट्रीट करेंगे तो यू आर आस्किंग फॉर ट्रबल ठीक है, क्योंकि उसमें फिर एमडीआर का रिस्क बढ़ जाएगा. और जनरली अगर उस पर आप निकालेंगे चेंज करेंगे और साथ में अगर आपको लग रहा है कि पेशेंट को सिम्टम हो रहे हैं तो कैथेटर को रिमूव करें और उसको ठीक है, या तो सीवियर है तो 4 से 10 दिन, अदरवाइज जनरली लिवोफ्लॉक्सेसिन 5 दिन के लिए हम प्रेफर करते हैं ठीक है, और वो काफी अच्छा कवर ठीक है. लॉन्ग टर्म के अंदर फिर वही होता है कि एसिम्प्टोमेटिक पेशेंट्स कभी भी इसको ट्रीट नहीं करते, सिम्प्टोमेटिक हैं, शॉर्ट 7 डेज, इससे ज्यादा हम नहीं जाते और कैथेटर रिप्लेसमेंट इसमें होती है ठीक है. Question: NRI 28 year old woman who presents to clinic
विद टू डे हिस्ट्री में क्वेश्चन की तरफ जाऊं, लेकिन टाइम निकल रहा है, मैं क्वेश्चन को थोड़ा स्किप करता हूं, मैं आगे जाता हूं आपके टॉपिक आपके कवर कर लूं, ठीक है। प्रोस्टाइटिस, बस सिंपल याद रखें, प्रोस्टाइटिस प्रोस्टेट की अगर इन्फेक्शन हो जाती है, ठीक है, तो उसको प्रोस्टाइटिस कहते हैं, या फिर डर्माइटिस कहते हैं, या फिर डर्माइटिस की इन्फेक्शन हो जाए, कोट्रिमोक्सासोल या फ्लोरोक्विनोलोन आपने याद रखना है। और इसमें ये होता है कि आपका जो ड्यूरेशन होता है वो ज्यादा होता है, 2 to 4 weeks होता है, ठीक है, और इससे ज्यादा भी कर लेते हैं अगर पेशेंट के सिम्टम्स ठीक नहीं हो रहे। ये एक्यूट की बात कर रहा हूँ, क्रोनिक होगा तो फिर तो महीनों के लिए उसको हम ट्रीट करते हैं, ठीक है, और साथ में सेंसिटिविटी को लाजमी फॉलो कर। एपिडर्मिटिस जनरली होता है कि यंगर देन 35 है तो 10 डेज के लिए, ठीक है, सेफ्ट्रेक्सोन या डॉक्सीसाइक्लिन, ओल्डर है तो फिर थोड़ा लंबर ड्यूरेशन के लिए हम उसको ट्रीट कर लेते हैं, और जनरली कोट्रिमोक्सासोल या फिर क्विनोलोन, ठीक है, उसमें यूज करते हैं, ग्राम नेगेटिव्स का ज्यादा रिस्क होते हैं। स्किन सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शंस जल्दी में भागूंगा, ठीक है, इसमें बस ग्राम पॉजिटिव आपने याद रखने, ग्राम पॉजिटिव स्पेशली जिसमें कोगुलेज पॉजिटिव है, कोगुलेज नेगेटिव है, कोगुलेज पॉजिटिव में स्टेफ ओरियस होता है, ठीक है, कोगुलेज नेगेटिव एपिडर्माइटिस, ये हमारे पिन पे वैसे फिर होता है, ज्यादातर कंटेमिनेशन हमारे ब्लड कल्चर को कंटेमिनेट कर देते हैं। चेंज के अंदर बीटा हेमोलाइटिक जिसमें स्टेफाइजिनीज है, अल्फा हेमोलाइटिक में स्टेफनिमोनिया है, गामा हेमेटोरोकोकस है, ये सारे हमारे स्किन सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शंस में। ग्राम पॉजिटिव रॉड में क्लॉस्ट्रिडियम डिप्थीरिया और स्पीशीज हो गया, डिप्थीरिया स्पीशीज एंथ्रासिस और इन्फेक्ट करते हैं ज्यादा, लेकिन जीबीसीज ही होते हैं, ठीक है। सेलुलाइटिस, सेलुलाइटिस क्या होता है कि बस आपकी होता है कि डीप डर्मिस में जाके इन्फेक्शन हो गई है, ठीक है, और उसमें क्या होगा, वॉम्प होगी और पेशेंट को वहां पे पेन भी होगी, लेकिन एलिवेटेड नहीं होगी, बस वहां पे रेडनेस होगी, ऐसा कोई डिमार्केटेड नहीं होगी, वहीं पे बस आपको रेडनेस ये चीजें मिल रही होगी, वॉम्प होगी लेकिन एलिवेटेड नहीं होगी, डिमार्केटेड ऐसा जितना नहीं होती है, ठीक है। बाकी फीवर ये सारी चीजें हो सकती हैं, और पेशेंट को कोई ना कोई पीछे हिस्ट्री होती है, पेशेंट बताता है कि मुझे कोई लगा था, कोई लकड़ी का पीस लग गया, कट लगा था, ऐसी उसके बाद जनरली होता है, वैसे वैसे नहीं हो जाता, कोई ना कोई एक्सपोजर की हिस्ट्री पेशेंट की होती है, ठीक है। और इसमें रोज स्टेफाइजिनीज हो गया या स्टेफोरियस, ये सारे होते हैं, 5 to 10 दिन के लिए ट्रीट करते हैं, ठीक है। एमएसएसए उस पे है तो जनरली होता है कि ओपीडी में क्लिंडामाइसिन या कोट्रिमोक्सासोल या डॉक्सीसाइक्लिन दे देते हैं, ठीक है। आईपीडी में अगर तो थोड़ा ज्यादा रिस्क है इस किस्म का तो सिफेजोलिन दे देते हैं, अगर आप कोई एमडीआर का या पीछे कोई हॉस्पिटल का आपको रिस्क मिल रहा है तो उसमें फिर वैंकोमाइसिन, लाइनेजोलिड या डेप्टोमाइसिन वगैरह दे देते हैं, ठीक है। उसके बाद इससे पहले सब थोड़ा सा अपर डर्मिस हो जाती है तो उसमें होता है कि मार्क्ड होती है, उसमें थोड़ा होता है कि वो डिमार्क्ड होती है, रेज्ड होती है, उसमें थोड़ा सा 5 to 7 दिन के लिए ट्रीट करते हैं, ठीक है, उससे एक सेम ही होता है। नेक्रोटाइजिंग फिशाइटिस अभी हो गया, नेक्रोटाइजिंग वो बेसिकली टॉक्सिन्स ने क्या किया, वहाँ पे जाके नेक्रोसिस करती है, सारा नेक्रोटाइज हो गया, नेक्रोसिस हो गया, तो वहाँ पे आपकी जनरली सिस्टेमिक एंटीबॉडीज इतना रोल नहीं रहता। सबसे पहली चीज होती है एम्प्यूटेशन, उसको एम्प्यूट करो, वो सोर्स है, सोर्स को हटाओ, सर्जिकल इन्वॉल्वमेंट होती है, उसके साथ फिर बाकी ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबॉडीज में वैंकोमाइसिन प्लस पेमिसिलिन या कारबापेनम ये सारी दे रहे होते हैं, ठीक है। इसमें जो क्लिंडामाइसिन साथ में देते हैं, बाजू का दीवा वैंकोमाइसिन वगैरह दे भी रहे होते हैं, साथ में क्लिंडामाइसिन प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स है, तो ये स्पेशली जो टॉक्सिन होते हैं स्ट्रेप ए के इनकी कम कर देती है, जिसकी वजह से जो नेक्रोटाइजिंग जो फिशाइटिस जो नेक्रोटाइजिंग का प्रोसेस होता है उसमें थ्योरी है कि उसको स्लो डाउन कर देती है, ठीक है। क्विक रिव्यू है, इसमें ज्यादा डीप में नहीं जाऊंगा, टाइम नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली जनरली बस आपने ये याद रखें कि ज्यादातर जीपीसीज होते हैं, लेकिन नेक्रोटाइजिंग फिशाइटिस में आपको ब्रॉड कवर कर, हमने रेगुलर सारे कवर करने होते हैं, ठीक है। इम्यूनोकॉम्प्रोमाइज पेशेंट्स, उसमें आपको एडिशनल वही होता है कि आपको हमेशा देखना पड़ता है, ये सारी चीजें हम देख रहे होते हैं, उसमें ज्यादा रिस्क होता है, आप ज्यादा डायबिटिक फुट इन्फेक्शन बताइए, ज्यादातर पोलीमाइक्रोबियल होती है, बस एक चीज याद रख लें, पोलीमाइक्रोबियल होती है, उसमें बस आपने रिस्क देख लेना होता है कि हमारा से रिस्क है नहीं है, उसमें बस वही पुराना एक्सपोजर वगैरह देखना होता है। क्यों होता क्यों है, क्योंकि एक तो न्यूरोपैथी होती है, इस किस्म की चीजें होती है, जो गेट होता है वो सब नहीं होता, एक जगह पे ज्यादा प्रेशर, तो एक्चुअली प्रेशर अल्सर टाइप होते हैं, या कोई पेशेंट को लग गया तो पेन नहीं स्टिमुलाई हो रहा था, फॉर एग्जांपल कोई अगर वो लगे पैर चला कांटा वगैरह लग गया तो उससे क्या होता है कि वो डैमेज हो गया और वो फिर इन्फेक्शन ग्रो करती करती, क्योंकि अभी लोग कंप्रोमाइज होते हैं डायबिटिक पेशेंट, वो ऊपर से वहाँ पे ग्लूकोज भी होता है बैक्टीरिया, तो मैंने कहा ग्लूकोज पसंद है तो ज्यादा इन्फेक्शन करता है, बस सिंपल है पोलीमाइक्रोबियल आप उसको ब्रॉड कवर देना पड़ता है, लेकिन जहाँ पे साथ में अगर ज्यादा डीप है तो सर्जिकल एम्प्यूटेशन, ये चीजें इसकी इंडिकेटेड होती है। जनरली आप एम्पिसिलिन सल्फेक्टम अल्टापेनम या मॉक्सीफ्लोक्सासिन या फिर उसको कॉम्बिनेशन क्लिंडामाइसिन के साथ टाइजीसाइक्लिन। ऑस्टियोमाइलाइटिस बोन की इन्फेक्शन हो गई है, ऑस्टियोमाइलाइटिस बस ये कि बोन की इन्फेक्शन, जहाँ भी बैक्टीरिया इन्फेक्शन बोन को इन्वॉल्व कर गया उसको ऑस्टियोमाइलाइटिस कहते हैं। ऑस्टियोमाइलाइटिस कहते हैं या तो खून से ब्लड से चल के कहीं आया है और आके उसने हड्डी को इन्फेक्ट कर दिया है, ठीक है, ब्लड में बैक्टीरिया था, ब्लड से आके कहीं उसमें बोन्स में चला गया और उसे इन्फेक्शन कर दिया है, तो ये ज्यादातर बच्चों में होता है। जनरली ये होता है कि एक चीज याद रखें, बात तो कहते थे कि सिकल सेल एनीमिया के जो बच्चे होते हैं उनमें ज्यादातर जनरली देखा गया कि ये होता है, और साल मिला जिस किस्म के डिफरेंट इसमें
इन्फेक्शन बेसिकली होते हैं, ज्यादातर यूनिमाइक्रोबियल होता है और ये स्किन वाले जो होते हैं ब्लड में चले जाते हैं और जाके इन्फेक्शन कर देते हैं। ठीक है, सिकल सेल में बस याद रखिए, बाद वक्त क्वेश्चन भी आ जाता है कि सिकल सेल एनीमिया वालों के अंदर ना ये साल्मोनेला या इस किस्म की ज्यादातर साल्मोनेला होता है, ये जाके इसमें करते हैं। जो इंटरवीनस ड्रग यूजर्स होते हैं उसमें वही स्यूडोमोनास एरिडोसा और ये सारे इसमें आ जाते हैं। ठीक है, बेसिकली कंटीजियस के जख्म हुआ है, जख्म में नीचे हड्डी है तो उसमें जाके इन्फेक्शन कर दिया, एडल्ट पेशेंट्स के अंदर होते हैं, मिक्सड हो सकता है, ग्राम पॉजिटिव ज्यादा होते हैं लेकिन ग्राम नेगेटिव का भी हो सकता है। ठीक है, और वास्कुलर इंसफिशिएंसी ओल्ड में होता है क्योंकि ब्लड सप्लाई कम हो जाती है, या कोई डायबिटिक होते हैं इस किस्म की कंडीशन होती है, या पेशेंट हार्ट पेशेंट है तो उसका वो कार्डियक फंक्शन इतना अच्छा नहीं है तो चीजें ड्रॉप कर रही हैं, तो उस वजह से भी हो सकता है। ठीक है, बाद में भी हो सकता है कि डायबिटिक ये सारे उसमें हो सकता है। और पहले कल्चर्स को फॉलो करना होता है, हमेशा आप ट्रीटमेंट थोड़ा सा डिले कर लें, कल्चर को फॉलो करें, कल्चर को फॉलो करती है क्योंकि इसको अपने प्रोलॉन्ग पीरियड के लिए ट्रीट करना होता है। ठीक है, और यानी कि इनिशियली आप 2 weeks to 4 weeks मैंने 1 month तक इसको पहले, इवन 6 weeks तक उसको पहले आईवी एंटीबायोटिक देते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर पीओ देते हैं, पीओ वो जिसपे सेंसिटिविटी हो और उसकी ओरल अब्जॉर्प्शन हो। अगर प्रोस्थीसिस है या हुआ तो उसमें फिर साथ में रिफैम्पिसिन भी ऐड करते हैं स्टेफोरियस, क्योंकि वहां पे फिर फिल्म बायोफिल्म बनने से ये रोकता है। ठीक है, वो ये चीज आपने ध्यान में रखनी है, लेकिन अगेन सेंसिटिविटी आपको आइडिया होना चाहिए। दूसरा होता है सबसे आइडियली है कि आप प्रोसेसेस को रिमूव कर लें, अगर तो वो सारा आप सब कुछ डिब्राइड कर लिया तो फिर तो बस ठीक है, कोई ऐसा जरूरत नहीं है, 24 to 48 hours के लिए ट्रीट कर लें, लेकिन अगर पार्शियल है तो फिर आपने 4 to 6 weeks के लिए इसको अक्यूट के लिए 4 to 6 weeks है जनरली, लेकिन जनरली होता है कि इसको ज्यादा अरसे के लिए 3 to 12 months के लिए, क्योंकि आपको जनरली ऐसे जितना आइडिया नहीं होता तो जनरली हम प्रोलॉन्ग पीरियड के लिए पहले आईवी उसके बाद जिकली इसको देखते हैं, क्रोनोलॉजिकली इसकी सारी हीलिंग वगैरह सारा कुछ। मेनिनजाइटिस, मेनिनजाइटिस आपकी मेनिनजीज हैं। ठीक है, ड्यूरामेटर, पायामेटर, एरिक्नॉइड मैटर, इसकी इन्फेक्शन बेसिकली मेनिनजीज आपकी जो होती है जिसको ब्लड ब्रेन बैरियर कहता है, इसमें इन्फेक्शन हो गई है तो उसको हम कहते हैं मेनिनजाइटिस कहते हैं। मेनिनजाइटिस में ज्यादातर बैक्टीरियल होते हैं लेकिन वायरल भी हो सकता है और फंगल भी हो सकता है, या बाज़ुकत एसेप्टिक मेनिनजाइटिस में कुछ ड्रग वगैरह भी कर सकती हैं, ब्रूफेन वगैरह जैसा, ट्रामीथोप्रिन वगैरह इन्फ्लेमेशन जाके कर सकती हैं। ठीक है, अब कॉमन बैक्टीरिया कौन से होते हैं, बस आपने एक चीज याद रखनी है कि अगर न्यू बॉर्न है तो उसके अंदर लिस्टीरिया, बस बाकी सारे वही होते हैं, स्ट्रेप्टोकोकस एग्लैक्टी हो गया, लिस्टीरिया एक ऐसी चीज है जो उसमें होता है, अमीनो कंप्रोमाइज में, या वो 50 साल से ऊपर है, 65 से ऊपर है, या 1 से नीचे है, या अमीनो कंप्रोमाइज है तो लिस्टीरिया को हमने रूल आउट करना होता है। ठीक है, और बाकी में भी स्ट्रेप नमूनी होता है। ठीक है, और स्ट्रेप्टोकोकस वगैरह सारा कुछ ये चीजें होती है यहाँ पे। ठीक है, जनरली आप सेफ्ट्रैक्सोन देते हैं, अगर तो नियोनेट है तो उसमें सेफोक्सिटिन वगैरह या एम्पिसिलिन ये सॉरी अमीकासिन वगैरह साथ दे रहे थे, वैंकोमाइसिन भी ऐड करते हैं। वैंकोमाइसिन बेसिकली क्योंकि आपको नहीं पता कि स्टेप नमूनी रेजिस्टेंट तो नहीं है, आप रिस्क नहीं ले सकते, मेनिनजाइटिस इतनी सीवियर होता है कि अगर आप उसको कवर नहीं कर रहे, अगर आपके पास कल्चर आ गए हैं, सेंसिटिविटीज आ गए हैं, फिर आप डीएस्केलेट कर सकते हैं, अदरवाइज आप ब्रॉड कवर उस पे देते हैं। ठीक है, और जनरली बेसिकली पहली चीज स्टिफनेस होती है। ठीक है, और ये चीजें होती है, इसके अलावा ग्लूकोज कम होता है, बैक्टीरियल अगर होगा तो ग्लूकोज कम होगा, बैक्टीरिया ग्लूकोज पसंद करता है, वायरल के अंदर ऐसा जितना नहीं इफेक्ट होता। ठीक है, प्रोटीन बैक्टीरिया के अंदर अच्छे खासे होते हैं, नॉर्मल के अंदर कम होते हैं, वायरल के अंदर भी इतने ज्यादा ये नहीं होते, WBC जनरली 5 से नीचे होते हैं, बैक्टीरियल के अंदर अच्छे खासे ऊपर जाते हैं, न्यूट्रोफिल स्पेशली, वायरल के अंदर थोड़े बहुत ऊपर जाएंगे और उसमें भी प्रीडोमिनेंटली लिम्फोसाइट्स होंगे, ये मैं वायरल भी साथ साथ आपको बता रहा हूँ। पीएच वायरल के केस में इतनी नहीं होती, नॉर्मल में 3.3 बैक्टीरिया पीएच को ड्रॉप कराता है, लैक्टिक एसिड भी बैक्टीरिया इंक्रीज करता है, वायरल के अंदर थोड़ा भी होती है। और दूसरा कलर जो होता है टर्बिडिटी बैक्टीरियल में ज्यादा होता है, आईसीपी रेस बैक्टीरिया में ज्यादा होता है, एनकेफ्लाइटिस वायरल ज्यादा करता है, उसमें ये चीजें ऐसे जितनी नहीं होती है। ठीक है, वायरल वही पंक्चर अगर आपने करते हैं जिसमें आईसीपी वगैरह सारा कुछ देख रहे होते हैं। ठीक है, यहाँ पे उन्होंने बैक्टीरियल वायरल और सारों को पेयर की चीजें मैं बता चुका हूँ। ठीक है, और दूसरा होता है कि डिफरेंट आपने वही देखा डिफरेंट किस्म के टेस्ट करते हैं, वैसे हमारे पास तो आजकल बायोफायर आ गया है, फिल्म अरे भी इसको कहते हैं, जिसके अंदर एक पीसीआर बड़ा सा चलता है और सारे टेस्ट करवाता है, जिसके अंदर वो आपके एचसीवी वगैरह भी देख ले, सॉरी मैं कहता हूँ ये वीजीवी वगैरह, या आपके जो बेसिकली हर्ब सिंप्लेक्स वगैरह, एचएसवी एचजीवी हो गया, और आपके बाकी निमोकोकाय हो गया, और ये मेनिनजियोकोकाय हो गया, आपके ये सारे बैक्टीरिया तकरीबन क्रिप्टोकोकस हो गया, ये सारी चीजें एक गो के अंदर टेस्ट हो जाती है। अदरवाइज जनरली हम कल्चर भी करते हैं, इंडियन एक भी करते हैं, ये क्रिप्टोकोकस के लिए करते हैं, और डिफरेंट अदर टेस्ट पीसीआर भी हम कर रहे हैं वायरल उसके लिए। ठीक, एम्पिरिकली मैंने आपको इस तरह बता दिया कि अगर तो वो है बिल्कुल न्यू बॉर्न है तो फिर एम्पिसिलिन प्लस ठीक है उसमें कैसे दे रहे होंगे एम्पिसिलिन या फिर सीफोटेक्साम, सीफोटेक्साम जनरली प्रेफर किया जाता है। ठीक है, अलॉन्ग विद एम्पिसिलिन,
या फिर अमीकसिन वगैरह के भी उसमें माइनोग्लाइकोसाइड्स अमीकसिन में आप दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन अदरवाइज बाकी सब में सेफ्ट्राइजोन प्लस वैंकोमाइसिन, वैंकोमाइसिन मैंने आपको बता दिया क्यों दे रहे होते हैं, ठीक है। और जनरली फिर एम्पीसिलिन का कवर क्यों दे रहे होते हैं, लिस्टीरिया को कवर करने के लिए। मैं हमेशा आपने याद रहा एम्पीसिलिन किस लिए दे रहे होते हैं, लिस्टीरिया को कवर करने। अम्यूनो कम्प्रोमाइज है ये वो है, तो उसमें फिर एम्पीसिलिन देते हैं 2 ग्राम देते हैं क्यू 4 आवरली देते हैं, ठीक है। सेफ्ट्राइजोन की डोज 2 ग्राम, बीआईडी बच्चों के अंदर 50 mg/kg पर डोज क्यू 12 आवरली होती है, वैंकोमाइसिन बच्चों में 15 mg/kg क्यू 6 आवरली होती है। ये सारी चीजें मैं आपको बताऊँ। डेक्सा, हाँ डेक्सा लाजमी दे रहे होते हैं क्योंकि इन्फ्लेमेशन को कम होता है, कुछ ज्यादातर इसके फेवर में है, इन्फ्लेमेशन कम करता है और आप पेशेंट की सिम्टम्स को इम्प्रूव करता है और डैमेज को कंट्रोल करता है, ठीक है। कुछ उसमें होता है कि इन्फ्लेमेशन को कम करता है तो एंटीबायोटिक पेनिट्रेशन को कम कर देता है, ये चीजें होती है। लेकिन स्टीरॉयड्स आर इंडिकेटेड, ठीक है, जनरली 2 to 4 डेज के लिए देते हैं हाई डोज पे, 0.15 mg/kg या 10 mg/kg 6 आवर्स तक देते हैं। उसके बाद ब्रेन एब्सेस, ब्रेन एब्सेस ब्रेन के किसी समय एब्सेस बन गई है, ठीक है, हाइपोटेंस रीजन बन गया है, ठीक है, उसमें भी डायरेक्ट एक्सटेंशन टू रेट्रोग्रेड सेप्टिपलिवाइटिस बेसिकली यूटाइटिस या बेसिकली साइनोसाइटिस किसी सोर्स से बेसिकली यहाँ से उठ के चला जाता है, साइनस में जनरली साइनस साइनोसाइटिस इधर से उठ के चला गया है फेशियल, उन्होंने एक्सटेंशन डायरेक्ट वहां से ना बेसिकली फेशियल लोकल रीजन से पहुंच गया, या बाज का ये होता है कि ये क्रीप डायरेक्ट एक्सटेंशन है, ठीक है, या फिर होता है कि ब्लड से पेशेंट को लंग एब्सेस था या कोई और एंडोकार्डाइटिस था, यहाँ से सेप्टिक एम्बोला है या बेसिकली बैक्टीरिया ब्लड से होते हुए ब्रेन उन्होंने एक्सेस हासिल कर लिया, ठीक है। माइक्रोबियोलॉजी में पॉली माइक्रोबियल होता है ज्यादा, वो एक जीपीसी वगैरह या एनरोब्स वगैरह होता है, उसमें कवर भी इसी तरह दे रहे होते हैं। और डिफरेंट वही अगर आपने सोर्स वेट है एम्पीरिक रेजिमेंट है तो आपने सोर्स देखना कि सोर्स क्या है, उसके मुताबिक आप उसमें फर्क है। पहले ग्रोटाइटिस मीडिया है तो मेट्रोनिडाज, क्योंकि यहाँ पे एनरोब्स का भी रिस्क है, प्लस थर्ड जनरेशन सेफलोस्पोरिन, और साइनोसाइटिस है तो अगेन मेट्रोनिडाजोल प्लस, इस तरह बस इसमें बाकी तकरीबन सब में यही चल रहा होता है। लंग्स में आपने साथ में सल्फोनामाइड भी साथ में उसमें देखने होते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें वो कभी थोड़ा सा रिस्क होता है आपके डिफरेंट अदर लोकार्डिया जिस किस्म के होते हैं उनको भी आपने कवर करना होता है, ठीक है। अननोन है तो फिर आप ब्रॉड्स उसमें ऐड कर सकते हैं, बेसिकली आईसीटी अभी दे रहे होते हैं। अगला टॉपिक जल्दी जल्दी टाइम मेरा निकल गया, एंडोकार्डाइटिस, एंडोकार्डाइटिस दिल की इंफेक्शन। दिल में एंडोकार्डाइटिस क्या होता है, ट्राइकास्ट होता है और बाइकास्ट होता है, ट्राइकास्ट होता है राइट, ठीक है, बाइकास्ट होता है लेफ्ट में। बस सिंपल याद रखना, अगर ब्लड से आ रहा होगा तो ट्राइकास्ट में जाके राइट उसमें इन्फेक्शन करेगा, लंग्स से अगर सोर्स आ रहा होगा तो बाइकास्ट को इन्फेक्शन करेगा। सबसे कॉमन अगर कुछ मैं सुन पा रहा था तो स्टेफ को कह रहे थे, जिन्हें कि अभी स्ट्रेप है, उसके बाद फिर स्टेफ है, फिर एंटीरोकोकस है, फिर हैकेक वगैरह ये सारे आ जाते हैं, कोगलेज नेगेटिव वगैरह ये सारे इसमें आ जाते हैं। बाद कैंडिडा भी करता है, कैंडिडा स्पेशली पेशेंट टीपीएन में इम्यूनो कम्प्रोमाइज के अंदर ये करता है, हम देखते हैं। बस हमारे पेशेंट कैंडिडा ऑरेस आया था, उसको हमने फिर कैस्पोफोंगिन के साथ ट्रीट किया। बस मैं ज्यादा स्पीड में नहीं जाऊंगा, आपको इसको 4 to 6 weeks के लिए ट्रीट करना होता है, आईवी एंटीबायोटिक्स के साथ ट्रीट करना होता है और कॉम्बो के साथ यूज करना होता है। और ब्लड कल्चर सबसे इंपॉर्टेंट है, ब्लड कल्चर में आपने सेंसिटिविटीज को देख के आपको ट्रीट करना होता है और उसके अकॉर्डिंगली आपकी चॉइस होती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एंटेरोकोकस आपको देखना होगा कि एम्पीसिलिन सेंसिटिव है या नहीं है, उसकी बेसिस पे होगा। अगर तो वी आर ही है तो फिर आपके पास ऑप्शंस डिफरेंट होंगी, फिर आप लाइन इजोलेट वगैरह देंगे। अगर तो वी एस सी है तो फिर वैंकोमाइसिन प्लस जेंटामाइसिन देंगे, तो आपकी चॉइस बेसिकली उस पर है कि क्या सेफ्ट्राइजोन वगैरह उसमें जनरली उसमें आपको 4 to 6 weeks, लेकिन अगर सीवियर है या कोई कोमा ऑप्शन स्पेशली अगर प्रोस्थेसिस मौजूद है, प्रोफाइलेक्सिस फॉर एग्जाम्पल डेंटल प्रोसीजर हो रहा है या इस किस्म की कोई डिजीज वगैरह, तो उसमें प्रोफाइलेक्सिस ऐड लाजमी कर देते हैं, ठीक है, सो दैट टू अवॉइड एंडोकार्डाइटिस, क्योंकि जब भी अगर एंडोकार्डाइटिस उसमें सारा अवॉइड करने होते हैं। प्रोफाइलेक्सिस फॉर डेंटल फॉर रेस्पिरेटरी ट्रैक प्रोसीजर, ये बेसिकली वही प्रोफाइलेक्सिस का सारा दिया गया है कि डिफरेंट बेसिकली रूल आउट करना होता है कि आपने इसमें क्या है कि ताकि सोर्स फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपके जीपीसीज वगैरह ये सारे ब्लड में एक्सपोजर ना हो, क्योंकि ब्लड में जब ये जाएंगे तो वहां से डायरेक्ट रिस्क है कि ये एंडोकार्डाइटिस जाके कर सकते हैं, स्पेशली यहाँ पे रिस्क ज्यादा है। पेरिटोनाइटिस आ जाता है, पेरिटोनाइटिस एंड इंट्राबिडोमल इन्फेक्शन है, ठीक है, पेरिटोनियम इन्फेक्शन हो गई है, ठीक है, पेरिटोनाइटिस कहते हैं। इसमें प्राइमरी बेसिकली वही एडियोपैथिक या नो प्राइमरी फोकस इन्फेक्शन होता है, सेकेंडरी होता है कि कोई फोकस है, फॉर एग्जाम्पल क्या कह सकते हैं कि जी आई पर गट परफोरेशन हो गया या इस किस्म की कोई चीज है तो उसके अंदर आपके पास सोर्स मौजूद होता है, ठीक है। आपको बस पता होना चाहिए कि आपके बैक्टीरिया के अंदर कौन कौन से गट के अंदर जनरली आपके एंटीरोबैक्टीरियसी पड़ी हुई है, इसमें इकोलाई है, ये सारे हैं, नीचे चलते जाते हैं तो आपके ये एनरोब्स भी बढ़ते जाते हैं, लार्ज के अंदर थोड़ा एनरोब्स का और ज्यादा रोल हो जाता है, क्लॉस्ट्रिडियम वगैरह पर फ्रिंजेस हो गया, बैक्टीरियोइड्स हो गया, इनके ज्यादा होता है, ऊपर थोड़ा एंटीरोबैक्टीरियसी ज्यादा, लेकिन एंटीरोबैक्टीरियसी आपकी पूरी गट में कहीं ना कहीं फिरी रही है तो ज्यादा यही होते हैं, इसलिए इनका कवर करते हैं। यहाँ पे एनरोब का रिस्क ज्यादा है, जनरली वजह होता है कि सेफॉक्सिटिन वगैरह जनरली एरोब
दोनों को कवर कर लेती है. अगर सिफेजोलेम सेफिरोक्साइम ये दे रहे हैं तो इसके साथ आपने एनरोबिक का कवर लाजमी देना है. एटापेनम देंगे तो उसको अकेले ही देंगे क्योंकि वो दोनों एंटीरोबैक्टेरियस को भी कवर करती है और एनारोब्स को भी कवर करती है. मॉक्सीफ्लोक्सासिन भी एनारोब्स को कवर करती है बट सिप्रोलीवो ये एनारोब्स को कवर नहीं करती, तो आपको मेट्रोनिडाजोल साथ में देनी पड़ती है. टाइजी कवर कर ली, बस आपने यही अपने ध्यान में रखना है कि जब भी होगा तो आपने एरोब्स और एनारोब्स दोनों को कवर करना है. ठीक है, हाई रिस्क के अंदर प्रैक्टिस स्कोर कर लेते हैं और उसी उसके अकॉर्डिंग फिर हम देखिए डिजीज मोबिलिटी उसके कितना हम सीवियर उसको या आईवी एंटीबॉडीज किस तरह हम इसको देनी है. ठीक है, उसमें जो होता है और उसमें जरूरी होता है कि ब्रॉड आप कवर की तरफ टैजोबैक्टम या इनकी तरफ भी आप जाते हैं और फंगस के उसके अंदर होती है तो आप बेसिकली ज्यादा उसमें रिस्क हो तो आप यीस्ट का भी फंगस के साथ कवर लाजमी देते हैं. ठीक है, और उसके बाद फिर क्लॉस्ट्रिडियम डिफिसाइल है, सी डिफ इन्फेक्शन स्पेशली आपने याद रखना है. जब एंटीबायोटिक स्टूअर्डशिप प्रोग्राम की भी होती है तो बताते हैं कि एंटीबायोटिक के ज्यादा यूज के रिस्क क्या होता है, सी डिफ हो जाता है क्योंकि आपका जो कॉमन बैक्टीरिया आपकी गट को एक्चुअली प्रोटेक्ट कर रहे हैं. सी डिफ मौजूद होता है लेकिन ये कर नहीं सकता क्योंकि बाकी जो बैक्टीरिया तो उसको कंट्रोल कर रहे होते हैं, इसको ज्यादा ग्रो नहीं करने देते. तो ये जब इन्फेक्शन करता है तो उससे क्या होता है कि सीवियर डायरिया होता है, ल्यूकोसाइटोसिस होता है और सीवियर जिस तरह कह सकते हैं कॉम्प्लिकेशन होती है और पेशेंट की डिहाइड्रेशन से डेथ हो जाती है. तो उसमें बस आपने ये देखना है कि जो फर्स्ट लाइन है वो पीओ वैंकोमाइसिन है. पहले मेट्रोनिडाजोल होती थी लेकिन अब रीसेंट गाइडलाइंस के अंदर पीओ वैंकोमाइसिन है 125 एमजीक्यू 6 आवर लिया या फिर ऑक्सोमाइसिन. अगर तो बहुत सीवियर है बहुत सीवियर डोज भी दे सकते हैं. ठीक है, उसके बाद फिर सर्जिकल प्रोफिलैक्सिस उसमें तो सर्जिकल प्रोफिलैक्सिस के अंदर ये होता है कि आपके पास दो है कि सर्जरी किस किस्म की है, क्लीन है, क्लीन कंटेमिनेटेड है, कंटेमिनेटेड है या डर्टी है. तो वो उसमें फिर इन्फेक्शन रेट के चांसेस आप किस तरह होते हैं फिर आप देते हैं. क्लीन में जनरली हम पोस्ट ऑपस प्री दे देते हैं या फिर क्लियर उसको कर देते हैं, पोस्ट एज सच नहीं देते. क्लीन कंटेमिनेटेड के अंदर भी आप वॉश आउट करते हैं अगर जरूरत होती है तो 24 आवर्स में कवर दे देते हैं. कंटेमिनेटेड में होते हैं क्लियर करते हैं लेकिन इसमें प्री कवर आपका सबसे इंपॉर्टेंट है और पोस्ट जहाँ पे जरूरत होती है हम साथ. जनरली बस यही होता है कि ज्यादातर आपकी सर्जरीज के अंदर सिफेजोलिन, ज्यादातर आपकी मेकअप में 75% सर्जरीज होती है उसमें सिफेजोलिन दे रहे होते हैं. ठीक है, लेकिन अगर बिलरी इन्वॉल्व है तो उसमें सिफेजोलिन इतना अच्छा काम नहीं करती है. आपके एंटीरोबैक्टीरिया से दूसरा एंटीबायोग्राम भी देखना होता है क्योंकि आप मतलब हमारे पास पहले हम ये दे रहे थे लेकिन अभी हमने इवन सिफेजोलिन तो क्या सेफ्टेक्सोन को भी हटा दिया पिप्रासिन टैजोबैक्टम पे और अल्टापेनम को बैक एंड पे हमने रखा है या मेरोपनम को हमने बैक एंड पे रखा है अगर तो पेशेंट की पेनिसिलिन हिस्ट्री है पेनिसिलिन एलर्जी की, साथ में क्विनोलोन को ऑप्शन में रखा है. ठीक है, इसके अलावा अगर तो गट लोअर है तो उसमें फिर आपको अगेन एनारोब का कवर लाजमी देना होगा, मेट्रोनिडाजोल या फिर सेफोक्सिटेन या सेफोटिडान देंगे जो कि एनारोब्स को कवर करते हैं. कोलोरेक्टल में अगेन आपको सेफेजोलिन या ये देंगे तो मेट्रोनिडाजोल साथ में देनी होगी. दूसरा एक चीज याद रखें, सेफेजोलिन की डोज जो कि 2 ग्राम होगी अगर 125 से नीचे है और दूसरा उससे होता है अगर दूसरा ऑपरेशन का पीआरडी होना चाहिए कि और लेंथ कितनी है. अगर सेफेजोलिन 4 घंटे से ऊपर सेफेजोलिन को फिर रीडोज करेंगे, इस तरह बाकी का भी आपको आइडिया होना चाहिए, रीडोजिंग का आपको आइडिया होना चाहिए. ठीक है, बाकी अगर पेशेंट की एमआरएसए की हिस्ट्री है तो उसमें वैंकोमाइसिन ऐड करेंगे लेकिन उसमें भी सेफेजोलिन साथ में लाजमी देंगे, खाली वैंकोमाइसिन यहाँ पे आपको उसके अंदर भी. मोस्ट कॉमनली वही बात है सारी की सेफेजोलिन है सारा इसको इस्तेमाल, लेकिन मेरे खिलाफ टाइम गुजर चुका है. थैंक यू वेरी वेरी मच. एक लंबा टॉपिक था, काफी बड़ा टॉपिक था, मैंने कोशिश किया कि कुछ बातें आपको समझा पाऊं. कोई क्वेश्चन, मैं देखता हूँ कि कोई क्वेश्चन है, अगर मेरे पास टाइम है, अगर ये खत्म नहीं हुआ तो मैं कोई क्वेश्चन देख सकूँ. थैंक यू वेरी मच. नहीं, क्रोनिक ऑस्टियोमाइलाइटिस के अंदर भी बोन रिमूवल कोई ऐसा नहीं क्वेश्चन आया हुआ है, ऐसा कोई वो नहीं है. बेसिकली उसमें आपको ये देखना होता है कि बोन में कितनी इन्फेक्शन है, कहाँ भी इन्फेक्शन है, कोई प्रोस्थेसिस या क्या चीज मौजूद है नहीं है. तो जिन्हें होता है प्रोस्थेसिस को रिमूव करते हैं या उस पार्ट को रिमूव करते हैं. ये फिर होता है कि अगेन आपको जो आपने रेडियोग्राफी किया है उसके अंदर बेसिकली क्या चीज आ रही है. रेडियोग्राफी का आपने आंसर देखना होता है कि बोन का कितना हिस्सा इन्वॉल्व है. ये बेसिकली क्लिनिकल डिसीजन है जो रेडियो ऑर्थोपेडिक सर्जन लेता है. ये नहीं कि सिर्फ बोन रिमूव करनी है, नो, इट्स क्लिनिकल डिसीजन. ठीक है, इसमें साथ में आप एंटीबायोटिक भी देते हैं और अगर रिमूवल हो तो फिर डिब्राइटमेंट उसमें करते हैं अगर इनकेस एंटीबायोटिक सिस्टम में कैसे
लूज नहीं है, ज्यादा बोन में नेक्रोसिस हो चुकी है, डैमेज ज्यादा हो चुका है, तो वहां पे आपको ऐसे एंटीबॉडी करने, वहां पे फिर डिब्राइडमेंट होती है। अदरवाइज ये अगेन एक क्लिनिकल डिसीजन है, इसमें रोडोलॉजिकल्स को भी इन्वॉल्व करते हैं। ठीक है, अच्छा नहीं, इसमें कोई ऐसा 3 या 6 मंथ नहीं है। ठीक है, इसमें मैं अगेन आपको दोबारा ये चीज बता दूं कि ये अगर तो है कि उसका कोई फॉर एग्जांपल सोर्स कंट्रोल नहीं है, फॉर एग्जांपल कोई स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी है, यूट्राइन कैंडिडेट है, या इस किस्म के हमारे बच्चे होते हैं यहाँ पे ट्यूमर या इस किस्म की चीज है, तो उस केस के अंदर अगर तो पेशेंट जो है उस पर इन्फेक्ट बार बार हो रही है तो उसको लाइफ टाइम हम देते हैं, जब तक हमें जरूरत लगती है हम उसको देते हैं, सप्रेसिव थेरेपी पे डाल देते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि पेशेंट इन्फेक्शन के साथ आए, पेशेंट एडमिट हो यूटीआई के साथ। Like we can see the patients like especially children's के अंदर जो बच्चे होते हैं congenital जो abnormalities के साथ होते हैं उनके अंदर for a very long period of time we use you know prophylaxis of UTIs. Yes, agree. Basically हम नहीं चाहते कि hospitalization हो, हमने hospitalization को avoid करना है। और इसके अलावा immunocompromised patient basically in the renal transplant those who are have a recurrent UTI stone को भी हम 3 to 6 months तक जो है वो देते हैं prophylaxis। Agree. Any other question? नहीं, pseudomembranous colitis और CDI के लिखो, pseudomembranous colitis और चीज होती है। ठीक, pseudomembranous colitis इन्हें नहीं मैंने दिखाया। नहीं, उसमें मैंने बता दिया कि अगर तो कंप्लीट बोन रिमूव कर दिया, प्रोस्थेसिस वगैरह ये सारी, फिर 24 to 48 आवर अगर तो सोर्स मौजूद है, सोर्स कंट्रोल हो गया, फिर तो आपने 24 to 48 आवर के लिए देनी है। अगर सोर्स मौजूद है फिर आपने उसको 4 to 6 वीक के लिए ट्रीट करना होता है। We also check the comorbidities if the patient is diabetic, so then we can see accordingly. हाँ, वो again वो एक clinical judgment है, आपके पास situational thing, we cannot be generalized. Yes, I agree. इसमें basically वो होता है कि आपको clinical judgment आपकी involve होती है, लेकिन generally ये होता है कि अगर source completely control हो गया है, debride हो गया है, फिर 24 to 48 hours, लेकिन अगर source को completely remove नहीं किया जा सका, अभी तक source मौजूद है, आपने prosthesis remove कर लिया लेकिन पीछे infection मौजूद है, फिर आप 4 to 6 weeks के लिए इसको treat करते हैं। Exactly. Any further question? I think she's again asking because of that maybe like jo amputations vagaira hoti hain unko bahut long period ke liye antibiotics di ja rahi hoti hain, especially like the patients with the you know diabetic forgen but diabetes ki wajah se jo hai wo gangrenous ho jata hai aur uske baad unki amputations vagaira hoti hain to unko baad acha khasa dekh sakte hain, matlab automatic surgery hai wo dete hain। Agree. उसमें again वो ये रहता है कि आपके पास condition तो clinical presentation क्या है, radiological आपके पास जो evidence होना चाहिए, it must be evidence practice rather than we are just theoretical based. Agree, totally agree. क्योंकि theory हमने यहाँ पे बता दिया, लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो practice में आप देखते हैं तो different होती हैं, वहाँ पे आपने फिर situation को सामने रखते हुए आपने decision लेना होता है। पर जहाँ पे जो मैंने चीजें डिस्कस किया है ये सारी थ्योरी है, कुछ प्रैक्टिस बेस पे है, जो प्रैक्टिस के रिलेटेड एक एवरेज सिनेरियो जो होता है उसमें होता है, लेकिन आपका सिनेरियो ऑड भी हो सकता है, उस ऑड सिनेरियो के अंदर आपने अपना सिनेरियो देखते हुए बाकी क्लिनिकल जजमेंट्स, क्लिनिकल बेसिकली पेशेंट की लैब्स और सारी चीजें देखते हुए आपने डिसीजन लेना है। And the most important thing, बहुत सारे लोग मुझे नहीं पता, किसी ने पूछा नहीं, but we have to treat the patient, not the labs. That is the most important thing. फॉर एग्जाम्पल आप जैसे मैंने मार्कर्स का बताया, ग्लेक्टोमेनान या बीटा डीग्लुकेन, ये मार्कर्स आपको हेल्प कर रहे होते हैं आपकी जो होता है कि डिसीजन मेकिंग में या आपकी क्लिनिकल डायग्नोसिस में हेल्प कर रहे होते हैं, लेकिन इट डजंट ये बिल्कुल नहीं कि लैब्स में ये चीज आ गई तो ये चीज है, नो आपको रेडियोलॉजिकल या उसको कोरिलेट करना पड़ता है उसको बाकी चीजों से, फिर आप प्रॉपर डायग्नोसिस या प्रॉपर डिसीजन तक पहुंचते हैं, करेक्ट डायग्नोसिस कर पाते हैं। सिर्फ लैब्स को देख के आपको डायग्नोसिस बना लें, इट्स नॉट गोना वर्क। और जो रिहान बात कर रहे थे कि थ्योरी और एविडेंस बेस्ड और दूर पर कि यू गाइस आर प्रिपेयर्ड फॉर योर एग्जाम, दोस हु आर प्रिपेयरिंग फॉर द एग्जाम जस्ट गो विद द गाइडलाइंस, बिकॉज हमारे पास बहुत सारी जो मेडिसिन हैं या ड्रग्स हैं पाकिस्तान में विच आर नॉट अवेलेबल,
So, but you have to go with the guidelines, not with your own practices. So just keep it yes, in mind. Yes, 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 yes. और दूसरा जो एक चीज हमेशा याद रखें कि ये मैंने जो पढ़ाया ये कोर्स है ये अभी तक के लिए है. अगर कोई चेंज होती है, कोई नई गाइडलाइंस आती हैं, तो आपने हमेशा फिर उनको फॉलो करना पड़ता है. मतलब मैं जब एग्जाम दे रहा, बुक से मैं प्रिपेयर कर रहा था, उस वक्त था कि सी डिफ क्लॉस्ट्रिडियम डिफिसाइल इन्फेक्शन के अंदर मेट्रोनिडाजोल फर्स्ट लाइन है और सेकंड लाइन में था. लेकिन उस वक्त फिर जो न्यू गाइडलाइंस आई थी उसमें चेंज हो गया था कि जी ये 2017 तो देखें उसमें मेट्रोनिडाजोल फर्स्ट लाइन थी. ये 2018 के एंड में जाके हमेशा आपने ये चीज नहीं की, ये बुक आपका एक हेल्पिंग मटेरियल है. इसके साथ साथ आपने जो गाइडलाइंस अपडेट हो रही है, स्पेशली IDSA की अपडेट हो गई या अमेरिकन स्टडी इंफेक्शन डिजीजेस की या ACCP या यहाँ पे जितनी भी अपडेट्स आ रही होती हैं आपने उनको साथ साथ फॉलो करना होता है. ACCP जाके देखे तो बहुत अच्छा. अब तो जितनी भी IDSA की अपडेट्स हैं कहीं ना कहीं ACCP के साथ में इन्वॉल्वमेंट है ही है. ठीक है, तो ACCP या IDSA इनमें से दोनों में आपको जितनी भी अपडेट्स हो रही हैं ज्यादातर आपको यहाँ पे मिल जाती हैं, उनको फॉलो लाजमी करें. एंड देन गो थ्रू द कोविड आल्सो बिकॉज़ वी डोंट नो के व्हाट वी आर कमिंग फॉर द एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के, क्योंकि अब तो जाहिर बात है कोविड बहुत ज्यादा हुआ है पिछले करीबन मोर देन अबाउट इन 2 years. सो जस्ट गो थ्रू ऑल दीस कोविड गाइडलाइंस, वो भी आईडी एग्री. बेशक में आईडी चैप्टर के अंदर ये भी कोविड नहीं है, लेकिन अगर इसमें मौजूद नहीं है तो इससे मुराद नहीं है कि इससे क्वेश्चन नहीं आएंगे. क्वेश्चन कहीं से भी आ सकते हैं. एग्जैक्टली, ये आपका सिर्फ हेल्पिंग मटेरियल है. ये इसमें ये श्योर नहीं है कि आपको यहीं से क्वेश्चन आने हैं. नो क्वेश्चंस, डिफरेंट सिनेरियो या जो भी करंट इन्फेक्शन होगी उसको देते हुए वो आपको देंगे. बाज़ का तो होता है कि वो अमेरिकन की जो इन्फेक्शन पे चल रही थी उसमें येलो बुक या उसमें जो चल रही थी उसको ज्यादा पकड़ लेता है, HIV को ज्यादा पकड़ लेता है. लेकिन ये सिनेरियो बेस्ड होता है. तो अभी करंटली कोविड है तो आपको कोविड पे ग्रिप होनी चाहिए. कि जो फार्माकोथेरेपी की बुक है उससे रिलेटेड है, तो उसमें कोविड का चैप्टर नहीं है या कोविड की कोई भी चीज उसमें मौजूद नहीं है, आई गेस इफ आई एम नॉट रॉन्ग. तो गो विद द कोविड आल्सो बिकॉज़ इट्स वेरी इंपॉर्टेंट नाउअडेज. टोटली एग्री. कोविड का आपको सारा A to Z आपको सारा पता होना चाहिए. आई थिंक इट शुड बी ऑन द टिप्स. यस. दूसरी चीज इसमें यही है कि आपने अपने बेसिक कांसेप्ट्स को क्लियर करना है. आपके बेसिक कांसेप्ट्स ठीक होंगे तो अगर थोड़ा सा क्वेश्चन चीजों से हटके भी आता है, सिनेरियो ऐसा है कि जहाँ पे आपका पहले कोई उसमें नहीं था, अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स ठीक हैं तो आपका डिसीजन जो होगा वो काफी हद तक ठीक होगा. तो इम्प्रूव योर कॉन्सेप्ट्स. कॉन्सेप्ट्स आपके बड़े इंपॉर्टेंट है. अगर आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो फिर आपके लिए कहीं भी कोई क्वेश्चन जैसा भी आ जाए आपके लिए डिसीजन. क्वेश्चन नंबर 1 जो फर्स्ट क्वेश्चन था जो कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया से रिलेटेड, जरा उस पे जरा थोड़ा सा इनको बता दें कि व्हाट इज द आंसर, बिकॉज़ लॉट्स ऑफ पीपल हैव अ डिफरेंट. मैंने उनको बता दिया था. देखिए आपने बता दिया था उसके बावजूद भी. एक मिनट. ठीक है, अब पहली चीज तो यह है कि कर्ब स्कोर को सामने रख लें. पेशेंट की एज 65 से कम है. ठीक है, पेशेंट को उसने कोई ऐसा चीज नहीं बताया कि रेस्पिरेटरी रेट बहुत ज्यादा है. पेशेंट को उसने ऐसा कोई चीज नहीं बताई कि पेशेंट की को मोबिलिटी है, जिस तरह वो कम्युनिटी क्वाइट के अंदर भी को मॉब्स वाला उसने बताया था. कोई को मोबिलिटी यहाँ पे उसने जिक्र नहीं किया है. ठीक है, उसने ये नहीं कहा कि पेशेंट का जनाब के ब्लड प्रेशर ड्रॉप कर रहा है, या उसने कोई ऐसी दूसरी ऐसी कोई सीवियर सिम्टम नहीं बताई है. तो इसका अगर कर्ब स्कोर कैलकुलेट करें तो मेरे ख्याल में 0 बन रहा है. ठीक है, कर्ब स्कोर इतनी बन रहा है ना, सिर्फ कोई अब ना उसने कोई यूरिनिया है ना कुछ ऐसी चीज नहीं है, तो कर्ब स्कोर 0 है. ये ओपीडी का कैंडिडेट है. उसके साथ आपको कोई क्या कोई कोमॉर्बिडिटी मिल रही है? कोई ऐसा कोमॉर्बिडिटी भी नहीं मिल रही है. तो फिर क्लियर कट सिंपल आपकी लिवोफ्लॉक्सेसिन तब होती है अगर कोई कोमॉर्बिडिटी होती है, ऐसी कोई चीज एग्जिस्ट कर रही होती है, या कर्ब स्कोर हायर साइड पे होता. बिकॉज़ मेजॉरिटी ऑफ यू नो पार्टिसिपेंट वर आंसर्ड अबाउट दिस ऑप्शन सी, दैट इज द लिवोफ्लॉक्सेसिन. नहीं, लिवोफ्लॉक्सेसिन मैं पर लिवोफ्लॉक्सेसिन की तरफ गया, बाकी दो तो बेचारी BD तो उधर उस साइड पे. लिवोफ्लॉक्सेसिन पे अक्सर लोग जाते हैं, लेकिन लिवोफ्लॉक्सेसिन के लिए आपको कोई कोमॉर्बिडिटी चाहिए, कुछ तो चाहिए ना.
आपने लिवोफ्लॉक्सेशन की तरफ जाना है तो कुछ आपके पास इन हैंड डिसीजन में होना चाहिए। अगर ये एजिथ्रोमाइसिन कहता है तो फिर भी चलो थोड़ा सा मैं कंफ्यूज होता है कि मे बी लिवो को का है या ये चीज उसके माइंड में चल रही होती है, आपके माइंड में चल सकती है। लेकिन इस केस में तो और कोई नहीं है, सिंपल डॉक्सीसाइक्लिन ही है, 100 mg ट्वाइस डेली देंगे हफ्ते के लिए या 5 to 7 days के लिए देंगे और मरीज आपका ठीक हो जाएगा होपफुली। अमीनो कॉम्पिटेंट है, अमीनो कम्प्रोमाइज भी नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है, कोई ऐसी बताएं मुझे यहाँ पे वैसी चीज दी गई है तो कुछ ऐसा नहीं है। एंटीबायोटिक उसने अभी कोई लगभग 5 साल हो गए बेचारे ने कोई ऐसा यूज नहीं किया। फर्स्ट यू हैव टू फोकस ऑन द एक्सक्लूजन क्राइटेरिया क्योंकि आपको बेस्ट आपको आंसर चूज करना है, तो एक्सक्लूड करें कि क्या क्या क्राइटेरिया में नहीं आ रहा है। एग्जैक्टली इसमें ये चीज है कि शायद सारी ही ड्रग्स सारी यूज हो सकती है, ठीक है। आपने एक बेसिकली उस पेशेंट के लिए फिट कौन सी है आपने ये चीज देखनी है, आपने ये नहीं सही यूज तो लिवोफ्लॉक्सेसिन भी ठीक है यूज होती है, सही सेफ्यूरोक्साइन भी कोई ऐसा कंट्राइंडिकेशन इसकी भी नहीं है, ठीक। कोट्रामोक्सासोल भी अच्छी है, यूज होती रही है आपकी प्रीवियस उसके अंदर भी हम यूज कर लेते हैं, ठीक है। ऐसा इसकी भी कोई कंट्राइंडिकेशन नहीं है, लेकिन आपकी ड्रग ऑफ चॉइस कौन सी है वो डॉक्सीसाइक्लिन है, ठीक है। तो ये आपके बेसिकली इसमें चाहिए कि आपने हमेशा जब भी क्वेश्चन का आंसर करने लगे आपने रैशनली, मैं वही बताया कि कुछ चीज होती है आपने आपको आती होती है, क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़े। बोर्ड में आपका जो 50% जैसे भी ज्यादा जो उसमें होता है ना कि जो आपके करेक्ट आंसर के लिए जो रोल होगा वो आपके क्वेश्चन को आपने कैसा पढ़ा, एक तो आपकी तैयारी है आपने कैसा प्रिपेयर किया है, फिर उसके बाद दूसरी चीज है कि बोर्ड वाले दिन, ठीक है, आपने क्वेश्चन को कैसे पढ़ा। 50% आपकी प्रिपरेशन है, 50% बोर्ड के एग्जाम के दौरान आपने क्वेश्चन को कैसे पढ़ा है। क्वेश्चन को अगर आपने नहीं समझा आपको सब कुछ आता होगा और आपको आपका आंसर आना एक्चुअली गलत तरफ ले जाएगा, हरी आप जल्दी के अंदर कुछ पॉइंट मिस कर जाएंगे जो बड़े वाइटल पॉइंट होते हैं और वहीं से वो ट्रिक खेल रहा होता है, वही आप मिस कर जाते हैं और अच्छा खासा आपको आंसर आता होता है और आप मिस कर जाते हैं गलत कर। Yeah, that's important because the understanding of the question is the part of the examination, that is very important. Yes, और इसके अंदर आपको बाज़ुकत ओवर कॉन्फिडेंस भी ले उड़ता है, तो आपने यू हैव टू बी रैशनल, यू हैव टू जस्टिफाई द क्वेश्चन, रीड इट आउट स्लोली, अंडरस्टैंड द क्वेश्चन, डोंट मिस एनी पॉइंट ऑफ द क्वेश्चन। यस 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 यस। So if anybody has any other questions, so we have a last few minutes, so please ask us so Rehan will conclude all the session. Rehan, sorry, if any confusion, any question that you any question in your mind, I'll answer. Especially those who are appearing in the exam. इसी टॉपिक के अंदर आपको कोई ऐसा शो जो आपके माइंड में चल रहा हो कि ये इस पे दोबारा मैं बता दूं तो मैं एक क्विक गो थ्रू आपके लिए कर सकता हूं, कोई ऐसा टॉपिक। अनाउंसमेंट आल्सो ऑन द 17th वी हैव आल्सो वन अनदर सेशन विद द गैस्ट्रोइंटेस्टिनल डिसऑर्डर एंड द स्पीकर विल बी द सुद्रांदी। I think she was the ex-colleague of Rehan also, if I'm not wrong. Yes, our mentor. She's yeah. our mentor. She is the one who was inspiration for us. She's very competent. Very important. आपको वो session हमारे से तो कहीं ज्यादा अच्छा. She is very informative. Please join. मैं जितनी तारीफ कर दूँ कम होगी. She is such. She is damn good. Undoubtedly. Yes. No words. आपकी ऑस्टियोमाइलाइटिस जब भी है आपने ज़हन में दो तीन चीजें रखनी है, ठीक है, ये एक्यूट ऑस्टियोमाइलाइटिस है या क्रोनिक ऑस्टियोमाइलाइटिस है। दूसरा आपने करना है कि इसका सोर्स क्या है, जब भी आपने देखना है तो इसका सोर्स रूल आउट करना है। सोर्स जिस तरह मैंने बताया कि ब्लड बॉर्न है, फॉर एग्जाम्पल आईवी ड्रग यूजर है या कोई उसको कोई और इन्फेक्शन बेसिकली उसकी वजह से आया है, फॉर एग्जाम्पल उस पर है या फिर कोई उसको कोई फॉर एग्जाम्पल ऑस्टियोमाइलाइटिस के हमारे पेशेंट्स होते हैं, ऑस्टियोसार्कोमा के पेशेंट होते हैं, मैं अपनी अपनी बात करूँ तो बोन कैंसर के है, या पेशेंट को कोई इंजरी हुई है, कोई वहाँ पे लोकल डिफॉर्मिलिटी हुई है या कोई ऐसी चीज फॉर एग्जाम्पल
पेशेंट का फ्रैक्चर हुआ है या ऐसी कोई चीज हुई है उसके बाद इन्फेक्शन हुई है, ठीक है, या पेशेंट का फॉर एग्जाम्पल ऐसी स्टेट है कि ब्लड सप्लाई कम्प्रोमाइज हो गई है, जिससे एल्डरली पॉपुलेशन के अंदर क्या होता है कि वीक होते हैं, ब्लड सप्लाई कम्प्रोमाइज, डायबिटिक पेशेंट्स के अंदर ब्लड सप्लाई कम्प्रोमाइज हो जाती है, जब ब्लड सप्लाई नहीं होती तो वहाँ पे इम्यून सिस्टम की ऐसे एक्सेस नहीं होती, वहाँ पे इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ जाता है। तो ये बेसिकली आपने सबसे पहले तो रूल आउट करना होता है, ठीक है, आपने ये चीजें लाजमी देख ली होती हैं, ठीक है। दूसरा फिर हो जाता है कि आप, मैंने जिस तरह बताया कि उसकी लोकेशन कहाँ पे है, उस पर आपके रेडियोलॉजिकल फाइंडिंग्स आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है, एमआरआई स्कैन या सिटी स्कैन ज्यादातर उसमें हम कर रहे होते हैं, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ये आपके डायग्नोसिस के कितना सीवियर है। दूसरा होता है कि आपने रूल आउट करें कोई प्रोस्थेसिस तो मौजूद नहीं है, ठीक है, जॉइंट की इन्फेक्शन जो होती है ये ज्यादा खतरनाक होती है, इसको ट्रीट कर, सेप्टिक आर्थराइटिस हो गया, ये भी बाजू का था जब सीवियर जॉइंट्स को इन्वॉल्व कर लेते हैं डीप, तो उसको भी हम ऑस्टियोकेस पे करते हैं, लेकिन अदरवाइज जनरली इसको डिफरेंट रखते हैं, लेकिन जब डीप जॉइंट के अंदर साथ में इफेक्ट कर लेते हैं तो इसको भी हम उस पर कर लेते हैं, लेकिन अगर प्रोस्थेसिस है फॉर एग्जांपल पेशेंट का टोटल नी रिप्लेसमेंट इसके तो उसके बाद इन्फेक्शन हुई और कोई प्रोस्थेसिस मौजूद है या पेशेंट को कोई फर्दर कोई एसिड बॉडी मौजूद है तो उसको पहले आप रिमूव करेंगे। सोर्स कंट्रोल इंपॉर्टेंट होता है, अगर तो आपको कोई वो नहीं है तो आपकी पहली प्रायोरिटी होती है कि सोर्स कंट्रोल करें, ठीक है, अगर सोर्स कंट्रोल नहीं कर सकते तो फिर इसको आईवी एंटीबायोटिक्स से ट्रीट करेंगे। दूसरा ये होता है कि आपने कल्चर वहां से लाजमी लेना होता है क्योंकि इसको अपने लॉन्ग टर्म के लिए ट्रीट करना होता है, तो जनरली आप इनिशियली स्ट्रेट अप एंटीबायोटिक की तरफ नहीं भागते हैं, आप पहले वेट कर लेते हैं कि पहले कल्चर ले लें, ठीक है, कल्चर ले लें सो दैट क्योंकि आपने इसको प्रोलॉन्ग पीरियड के लिए ट्रीट करना है तो आइडेंटिफिकेशन की कौन सा बैक्टीरिया है, ताकि अगर फॉर एग्जाम्पल आप शुरू में आईवी एंटीबायोटिक दे देते हैं और उसमें आपको फॉल्स नेगेटिव या इस किस्म की चीज आ जाती है तो आपके ट्रीटमेंट Kamran, thank you so much, sir. Thank you. Thank you both the speakers for such an amazing session and conversation. And also thank you to all the volunteers of giving back to pharmacy in Pakistan. Our next session is on Saturday, July 17th. And we have an annual virtual conference on 18th of September, 2021. Please do join our virtual conference. Link will be shared later in the WhatsApp group. Thank you. I wish you all the best. Allah Hafiz.